إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب رواه البخاري ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ مجھے کچھ وصیت کیجئے آپ نے فرمایا غصہ مت کرو فردد مرارا اس شخص نے اپنا سوال کئی مرتبہ دہرایا قال لا تغضب ہر مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا غصہ مت کرو اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا غصہ انسان کی فطرت میں ہے یہ حدیث نمبر 16 ہے غصہ انسان کی فطرت میں ہے اللہ رب العالمین نے انسان کو مختلف اوصاف دیے ہیں خوشی غم غصہ رضامندی نفرت محبت یہ سارے جذبات اور یہ ساری صفات دنیا میں انسان کے لیے ضروری ہیں ان کا تعلق دین سے بھی ہے اور دنیا سے لہذا انسان کے ساتھ کچھ ایسا ہوتا ہے جو اس کی مرضی کے مطابق ہو اس کو پسند ہو تو خوش ہوتا ہے اور ایسی کوئی چیز اس کے ساتھ ہو جو اسے پسند نہ ہو تو جتنی وہ چیز ناپسند ہوتی ہے اسی کے بقدر اس کو غصہ آتا ہے لیکن کیا فی نفسی غصہ غلط ہے فی نفسی غصہ غلط نہیں نہ غصہ عیب ہے غصے کا غلط جگہ ہونا یا غلط مقدار میں ہونا یا غلط انداز میں ہونا غصے کے اظہار کا طریقہ غلط ہونا یہ غلط ہے غلط بات پر غصہ آنا صحیح صحیح بات پر غصہ آنا غلط ہے لہذا اس حدیث میں اصلاً جو غصے سے منع کیا گیا ہے وہ عام طور سے جو انسان کو غصہ آتا ہے اور غصے کے بعد وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے اس کی زبان غلط چلتی ہے وہ کسی پر ظلم کرتا ہے تو غصے کے نتائج ان نتائج سے منع کیا گیا ہے کہ غصہ آنے کے بعد ایک انسان اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے دوسروں کو نقصان پہنچائے کیونکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المسلم من سلم المسلمون باللسانه ويده یا ایک روایت میں من سلم الناس من لسانه ويده مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان یا دوسرے لوگ محفوظ رہیں تو ایک آدمی غصے میں آ کر زبان سے کچھ بول دیتا ہے کبھی گالی دیتا ہے کبھی لعنت کرتا ہے کبھی کسی کو بے عزت کرتا ہے کبھی غصے میں آ کے وہ کسی کو ضرر پہنچاتا ہے مار پیٹ کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غصہ مت کر غصہ مت کر اس لیے کہ غصے کا انجام عموماً ندامت ہوتا ہے اور غصے کا انجام عموماً بے عزتی ہوتا ہے انسان خود نادم ہوتا ہے اور جو کچھ حرکتیں اس نے کی ہیں اس سے اس کا مقام اس کی عزت گھٹ جاتی ہے لہذا یہ انسان کے لیے ضرر والی چیز ہے نقصان والی چیز ہے
اگرچہ فی نفسی غصہ غلط نہیں ہے، لیکن چونکہ انسان ایک دم کنٹرول غصہ نہیں کر پاتا ہے، لہٰذا اس کے نتیجے میں وہ پریشان ہوتا ہے اور خود ہی اپنی نگاہ میں گر جاتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ کے نیک بندے کون ہیں؟ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، غصہ پی جانے والے، غصے کا گھونٹ پی جانے والے، اسے ظاہر کرنے کے بجائے ضبط کرنے والے۔ اس لیے یہاں یہ نہیں کہا وہ بندے جنہیں غصہ نہیں آتا، فی نفسی غصہ نہ آنا یہ تعریف والی چیز نہیں، بلکہ امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے قول کے مطابق جسے غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے، امام شافعی کہہ رہے ہیں، اور جسے منانے کے باوجود، راضی کرنے کی کوشش کے باوجود راضی نہ ہو وہ شیطان ہے۔ تو یہاں پر یہ بات معلوم ہوئی کہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ فی نفسی ہی غصہ نہ آنے پر تعریف نہیں ہے، بلکہ غصہ پی جانے پر تعریف ہے۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ ان کو بھی غصہ آتا ہے، اگر غصہ نہ آتا تو صبر کا کمال کہاں ہوتا؟ کہ غصہ ہی نہیں آتا ہے تو پھر صبر کس چیز پر کرے گا؟ اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کے کیا معنی؟ جب غصہ آئے گا اور پھر اپنے آپ پر قابو پائے گا تب جا کر تعریف کے لائق ہوگا۔ تو والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصہ پی جانے والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالی بھلائی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ کہ ایک انسان کوئی ایسا کام کوئی کرے، اس کی بے عزتی کرے، اس کو ستائے، اسے غصہ آتا ہے، اس لیے کہ ہر انسان کی عزت نفس ہوتی ہے، اس کا سیلف ریسپیکٹ ہوتا ہے۔ اب غصہ آنے کے بعد یا تو وہ آپ سے باہر ہو جائیں یا پھر اپنے آپ کو قابو میں رکھیں، یہ پہلا مرحلہ ہے، اپنے آپ کو قابو میں رکھیں، پھر انتقام آج لے یا بعد میں معاف کر دو۔ کنٹرول کرنے کے بعد دوسرے کو جس نے غلطی کی ہے اس کو معاف کر دینا، یہ اور آگے کا اعلیٰ مرتبہ ہے۔ اس سے آگے کیا ہے؟ واللہ یحب المحسنین، کہ جس نے آپ کے ساتھ برائی کی ہے آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم، تم برائی کو ایسی چیز سے دفع کرو جو اس کے مقابلے میں اچھی ہو، تم دیکھو گے کہ جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی تھی وہ تمہارا بالکل قریبی دوست بن گیا ہے۔ لیکن کیا کہا؟ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا، یہ چیز انہی کو نصیب ہوتی ہے جنہیں صبر کی نعمت عطا کی گئی ہے، اللہ کی طرف سے جنہیں صبر القا کیا گیا ہے، اور وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، یہ چیز انہی کو نصیب ہوتی ہے جن کا خیر میں بہت بڑا حصہ ہے۔ تو اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نیک بندے غصہ پی جانے والے، لوگوں کو معاف کرنے والے، بلکہ ان پر احسان کرنے والے ہوتے ہیں، ایسے لوگ جنہوں نے ان کو ستایا ہے، ان کو تکلیف دی ہے، تو یہ اعلیٰ مرتبہ ہے جس کا اہتمام ایک انسان کر کے اعلیٰ بنتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اللہ کے نیک بندے کون ہیں؟ سورہ شورا آیت نمبر 37، وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، ان کا حال یہ ہے کہ جب انہیں غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں۔ یغفرون، معاف کر دینا، مغفرت کر دینا، یعنی جو بھی ان کے ساتھ برائی کسی نے کی ہے اس کو معاف کر دیتے ہیں۔ وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، جب انہیں کوئی غصہ دلاتا ہے، انہیں غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ معاف کس کو کر رہے ہیں؟ غصہ کسی نے دلایا ہے اسی کو معاف کرتے ہیں، خادم ہے، بیوی بچے ہیں، دوست ہے جس کو آپ دین کی دعوت دے رہے ہیں وہ ہے، پڑوسی ہے، رشتہ دار ہے، تو جب انہیں غصہ آتا ہے، کوئی غصہ دلاتا ہے تو اس کی جہالت سے اعراض کر کے اس کو معاف کر دیتے ہیں۔
اسکی جہالت کے جواب میں جہالت کا ثبوت نہیں پیش کرتے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب جاہل ان سے الجھتے ہیں تو سلامتی ہی کی بات کرتے ہیں. تو یہاں معلوم ہوا کہ یہ بہت بڑی نعمت ہے ایک انسان کے لیے کہ وہ خود اپنے قابو میں ہو، کہ اس کو کنٹرول اپنے آپ کو کر سکتا، کیونکہ غصے کی حالت ایسی ہے کہ جیسی کسی انسان کو غصہ آتا ہے اس کے اندر چھپا ہوا جانور، اس کے اندر چھپا ہوا شیطان باہر آ جاتا ہے، پھر وہ کسی کی نہیں مانتا. پھر تھوڑی دیر کے بعد جب غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے پھر افسوس کرتا ہے. غصے کا خاتمہ اکثر ندامت پر ہوتا ہے اور نقصان پر. غصہ پینا، غصہ برداشت کر لینا، اپنے آپ کو قابو میں رکھنا غصے کی حالت میں، خصوصاً جبکہ ایک انسان کے لیے ممکن ہو کہ وہ غصہ اتارے، اس کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من کف غضبہ ستر اللہ عورتہ، جو آدمی اپنے غصے کو روکے رکھتا ہے، اپنا غصہ کنٹرول کرتا ہے، ستر اللہ عورتہ، اللہ تعالیٰ اس کے عیوب کو چھپائے رکھتا ہے. ہر انسان میں عیوب ہوتے ہیں، کمیاں ہوتی ہیں، لیکن کمیاں کب ظاہر ہوتی ہیں؟ غصے میں. جیسے غصے آتا ہے آدمی ایسی باتیں کرتا ہے، لوگ کہتے ہیں ہم سمجھتے تھے آدمی اچھا ہے لیکن ہم کو نہیں معلوم تھا ایسا ہے. غصے میں انسان کے اندر چھپے ہوئے منفی جذبات سارے بھڑاس اس کی پوری نکل کے انڈیل دیتا ہے باہر. ہر انسان کے اندر کمزوری ہوتی ہے، لیکن غصے کی حالت میں وہ اپنے سارے منفی جذبات باہر نکال دیتا ہے اور لوگوں کی نگاہ میں ذلیل ہوتا ہے. لیکن جب آدمی غصہ کنٹرول کرتا ہے تو اللہ کی توفیق سے اس کی عزت بچی رہتی ہے. من کف غضبہ ستر اللہ عورتہ، جو اپنا غصہ روکے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی کرتا ہے. ومن کظم غیظا ولو شاء ان یمضیہ امضا، اور جو آدمی غصہ اپنا کنٹرول کرے، غصہ پی جائے، اگر چاہتا تو غصہ اتار دیتا، اس کو کوئی دباؤ نہیں تھا. بھائی پولیس پہ غصہ کون اتارے؟ تو وہاں تو مجبوری ہے، برداشت کر لے گا. لیکن عام آدمی کوئی ہے جو اس سے کم تر ہے اور وہ کوئی اس کا بگاڑ نہیں سکتا ہے، تو غصہ اتارنے کی قوت اور قدرت اس کے پاس تھی، لیکن پھر بھی اس نے غصہ پی لیا. اس نے غصہ، کوئی کمزور آدمی ہے، بوڑھا آدمی ہے، اس نے ڈانٹ دیا اس کو، اب اس کو غصہ آیا کہ کچھ بول دے، لیکن پی گیا. کیوں؟ بزرگ ہے، عمر دراز ہے، ٹھیک ہے، غلطی اگرچہ ان کی ہے لیکن ان کی بے عزتی کرنا، بڑوں کی ڈانٹ بھی اچھی چیز ہوتی ہے، تو برداشت کر گیا اس کو. تو کہ فرماتے ہیں من کظم غیظا ولو شاء ان یمضیہ ولو شاء ان یمضیہ امضاہ ملا اللہ قلبہ رضا یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے دل کو رضا سے، رضا مندی سے بھر دے گا، اللہ راضی کر دے گا اس کو، اتنا دے گا اور اس کے قلب کو اللہ تعالیٰ رضا سے بھر دے گا. اس کو امام الطبرانی نے الکبیر میں روایت کیا اور شیخ الالبانی نے اس کو سید جامع صغیر میں حسن کہا ہے. اور دیکھا جائے تو اصل طاقت یہی ہے، کسی آدمی کو اپنی جسمانی قوت سے پچھاڑنا آسان کام ہے، اس کے لیے جانور والی قوت لگتی ہے، لیکن اپنے آپ کو غصے کے وقت میں باندھ کے رکھنا، اپنے جانور کو باندھ کے رکھنا جو اندر اس کے بیٹھا ہوا ہے، اس کے لیے اخلاقی طاقت لگتی ہے، اس کے لیے اصول کی طاقت لگتی ہے، اور جسمانی طاقت سے بہتر اخلاقی طاقت ہوتی ہے. جسمانی طاقت لوگوں کو قیدی بنا سکتے ہیں، لیکن اخلاقی طاقت سے لوگوں کے دل کو مسخر کیا جا سکتا ہے. ایک آدمی جسمانی طاقت سے کسی کو پکڑ کے مان دیا، دل تو اس کا مسخر نہیں کر سکتا، دل پہ قابو نہیں کر سکتا ہے، دل جیت نہیں سکتا ہے اس کا، لیکن اخلاقی طاقت کے ذریعے سے وہ لوگوں کا دل جیت سکتا ہے. تو دل فتح کرنا یہ بڑی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس الشدید بالسرع انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب،
वाकई असल पहलवान वो नहीं है जो कुश्ती में दूसरे को पछाड़ते हैं। मैदान में उतरा और उठा पटक करके किसी को चित कर दिया जिस्मानी ताकत, ये असल पहलवान नहीं है। हालांकि दुनिया एतबार से ये भी पहलवान है, ये कमाल नहीं है। इसमें इंसान खा पी पैदाइशी भी मजबूत हो सकता है, इसमें कमाई उसकी क्या है? ज्यादा से ज्यादा उसने एक्सरसाइज किया, खाया पिया, अपने जिस्म को मजबूत बनाया। इससे मजबूत तो जानवर भी होते हैं भाई। वही आदमी अगर किसी ऊंट से लड़े, किसी भैंसे से लड़े, वो उसको मार देगा। तो जिस्मानी ताकत अगर है तो इंसान से बढ़ के तो जानवरों के पास है। इंसान के पास एक और ताकत है जो उसको आला बनाती है, वो अखलाकी ताकत है। और दूसरों को चित करना आसान है, अपने को चित करना मुश्किल है। ये अखलाक और उसूल के बगैर मुमकिन नहीं है। एक बाउसूल आदमी ही अपने आप को कंट्रोल कर सकता है, वरना बेउसूल आदमी भी दूसरों को कंट्रोल कर सकता है। बाउसूल आदमी अपने आप को कंट्रोल करता है। इसीलिए कहा पहलवान वो नहीं जो दूसरों को चित कर दे, पछाड़ दे, बल्कि वाकई पहलवान वो है जो गुस्से की हालत में अपने आप को कंट्रोल करे, जो गुस्से की हालत में अपने आप पर काबू रखे। इमाम अल-बुखारी व मुस्लिम दोनों ने इसको रिवायत किया है। लिहाजा इस हदीस से आप गैर मुस्लिम को सुनाएंगे बहुत खुश होगा, कितनी बड़ी बात है ये कि इस्लाम बताता है कि असल ताकत जिस्मानी नहीं अखलाकी होती है। असल जो कुव्वत इंसान की वो मॉरल कुव्वत होती है, न कि फिजिकल। तो एक इंसान, कमजोर इंसान भी दूसरों को झुका सकता है अगर वाकई उसके पास अखलाक और उसूल की ताकत है। दुनिया में नाकामी की वजह क्या है? बेसब्री। शॉर्ट में अगर आप देखें, अपनी जिंदगी पर जायजा लें, अपनी जिंदगी का जायजा लें, जल्दबाजी में कितनी चीजें खरीद के लाए, बाद में पता चला कि खामखा खरीदा। जल्दबाजी में कितनी बातें बोल दी, बेसब्री में बोल दी, बाद में पता चला चुप रहता तो कितना अच्छा होता। कितने तलाक, कितने कत्ल, कितने तोड़ फोड़, नुकसान और कितने गलत फैसले इंसान के गुस्से में होते हैं। कितने लोग गुस्से में तलाक दे देते हैं, फिर मौलवी साहब के पास आते हैं, कुछ रास्ता है, एग्जिट कहीं से है इसमें, फिर कोई हलाला बताता है और हलाला सुनते ही एलरीस हो जाता है। कितने लोग तो इससे एलरीस हुए, क्यों? हलाला नहीं कराऊंगा बीवी का, ये सही नहीं हो सकता। लेकिन किया क्यों ऐसा? तलाक क्यों दिया? गुस्से में आ गया, गुस्से में तलाक दे दिया। तो जब इंसान, बहुत सारे लोग जिनके हाथ पांव नहीं चल पाते हैं, तो वो जुबान की ताकत इस्तेमाल करके बड़े से बड़ा डैमेज कर देते हैं। तो ये हदीस बताती है कि पहलवान वो है जो गुस्से में अपने आप को काबू में रखे। बल्कि गुस्से के वक्त में एक और बात आपने बताई, वो ये कि एक आदमी गुस्से में चुप हो जाए, क्योंकि गुस्से में आदमी मैक्सिमम बोलता है और उसको मल्टीप्लाई करके बोलता है। मार डालूंगा टुकड़े करके तुझको, चील कौओं को खिला दूंगा। गुस्से में आ गया, किसी को पड़ोसी से झगड़ा हुआ और इतना बोलता है कि जो प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है, करना भी चाहे तो नहीं कर सकता है। लेकिन गुस्सा ठंडा हो जाता है तो फिर ये आदमी जबा भी नहीं कर सकता जानवर को, लेकिन क्या कह रहा है? मार डालूंगा टुकड़े करके चील कौओं को खिला दूंगा, हड्डी पसली एक कर दूंगा। कैसे करेगा भाई, हड्डी और पसली कैसे एक करेगा? तो बोलते वक्त में आदमी क्या करता है, ज्यादा से ज्यादा बोलता है और बाद में उस पर अफसोस करता है। घर में भी आप देखिए, बीवी शोहर के झगड़ों में ऐसी बातें बोल देता है जो वाकई सच नहीं है। गलती क्या तुझसे शादी करके, वो भी कुछ ऐसा बोल देगी, देखा भी नहीं था आपको, मेरे वालिद साहब ने रिश्ता कर दिया, अगर पूछते तो बोलती थी ना। हालांकि वाकई दोनों खुश हैं, एक दूसरे से खुश हैं, लेकिन उस दिन उस वक्त प्रॉब्लम हुआ है। तो सारा गुस्सा जो है इंसान निकाल देता है और ऐसी बात बोल देता है जो वाकई बाज़ों का सच्चाई भी नहीं होती है, या बाज़ों का सच्चाई होती है लेकिन उसको दिल के किसी कोठरी में संभाल के रखा था, चुप यहीं बैठना, बाहर नहीं आना। गुस्से की हालत में बाहर आ जाता है और बाद में क्यों बोला ऐसा मैंने। तो ये जो गुस्सा है ये इंसान का दुश्मन है।
अगर उसको वो कंट्रोल में रखे तो बहुत सही, जहां उसको जाहिर करना करें, शरीयत की हुदूद पामाल हो रही हैं, आदमी को गुस्सा आना चाहिए ताकि लोगों को मालूम हो कि ये गलत है। बच्चे अगर कोई ऐसा काम कर रहे हैं, बीवी ऐसा कोई काम कर रही है, घर वाले ऐसा काम कर रहे हैं जो शरीयत के खिलाफ है, डांटे आदमी, तो डांटना जरूरी भी है और गजब अल्लाह की सिफात में से है। गैर मग़दूब अलैहिम वग़ज़िब अल्लाह अलैहिम वलअनहुम, अल्लाह की सिफात में से तो ऐब नहीं है, लेकिन उसका जाहिर करना, इसमें सारा मामला फंसा होता है, इसमें गलती होती है। फी नफ्सी गुस्से में नहीं। तो वह इदा गज़िब अहदुकुम फलयसकुत, जब तुम में से किसी को गुस्सा आए चुप हो जाए, खामोश रहे। गुस्सा ठंडा होने के बाद जो भी प्लान से फ्यूचर की बताए, लेकिन अभी नहीं, गुस्से में नहीं, गुस्से में ज्यादा बोलेगा, गुस्से में बुरे तरीके से बोलेगा, ताल्लुकात खराब हो जाएंगे। सालों के ताल्लुकात होते हैं, बनने के लिए दीवार बहुत वक्त लगता है, ढहाने के लिए ज्यादा वक्त नहीं लगता है। कितने ताल्लुकात गुस्से में कुछ बोल देने की वजह से जिंदगी भर के लिए दरार उसमें पैदा हो जाती, वापस वैसे ताल्लुकात नहीं बन पाते। इसके लिए आदमी गुस्से में चुप रहे। इसी तरह से गुस्से में शैतान के लिए बहुत मुमकिन होता है कि इससे गलती कराए, इसलिए अल्लाह की पनाह मांग लेना चाहिए शैतान के मुकाबले में। सुलेमान इब्न सुरत कहते हैं, इस्तबरा जुलान इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु इंदहु जुलूस, दो लोगों की आपस में बातचीत में झगड़ा हो गया, एक दूसरे को बुरा कहने लगे, जबकि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आपके पास ही बैठे हुए थे। वह अहदुहुमा यसुब्बु साहिबहु मुग़दबन क़द इहमर्र वजहुहु, दोनों में से एक आदमी दूसरे को बहुत बुरी बुरी बातें कह रहा था, यहां तक कि इसका चेहरा बिल्कुल सुर्ख हो रहा था एकदम गुस्से में। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी लअअलमु कलिमतन लौ क़ालहा लज़हब अन्हु मा यजिद, आपने कहा मुझे एक ऐसा कलिमा मालूम है कि अगर ये गुस्सा जिसको आ रहा है अगर वो कलिमा कह दें तो इसकी सारी जो कैफियत पैदा हो रही है वो चली जाएगी। गुस्सा आ रहा है अभी फटने में है, ये कैफियत चली जाएगी। लौ क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बस वो इतना कह दें, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह लेता हूं, मैं अल्लाह की पनाह तलब करता हूं शैतान रजीम के शर से। मालूम है कि गुस्से में इंसान बहुत वल्नरेबल होता है, शैतान उससे वो करवा सकता है जो आम हालात में वो नहीं करेगा, कौल से, अमल से। बाद औकात गुस्से में आके औलाद माँ बाप के ऊपर भी हाथ उठा देती है, बाप ने डांट दिया, औलाद ने माँ बाप पे हाथ उठा दिया। तो इतना गुस्से में इंसान बाद औकात ऐसा काम कर बैठता है जिंदगी भर पछताता है, क्यों मैंने ऐसा किया। तो इस हदीस को इमाम बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। अबू सईद कहते हैं, कान औन इब्न अब्दुल्लाह इब्न उतबा, औन इब्न अब्दुल्लाह इब्न उतबा ताबईन में से, सगा ताबईन में से हैं, कहते हैं, इदा गदिबा अला गुलामिही काल मा अशबाका बिमौलाक अंत तअसीनी व अना असिल्लाह। आदमी को गुस्सा आता है, देखता बीवी गलती की, बच्चे गलती किए, या बिलक्स बीवी देखती है शौहर सही सलीके से सुलूक नहीं करता है या हुकूक अदा नहीं करता है, गुस्सा आता है, बच्चे सताते हैं, रिश्तेदारों की तरफ से परेशानी आती है, पड़ोसियों की तरफ से आती है, खास करके खादिमों की तरफ से या मातहतों की तरफ से। तो ऐसे वक्त में सलब का तरीका क्या था, गुस्सा हटाने के लिए, अपने आप को कंट्रोल करने के लिए। इब्न औन कहते थे, जब उनको गुस्सा उनके गुलाम पर आता, कहते मा अशबाह का भी मौला, तू बिल्कुल अपने मालिक पे गया है। मालिक कौन उनका, गुलाम का, खुद। अंता तअसीनी व अना असिल्लाह, तू मेरी नाफरमानी करता है, मैं अल्लाह की नाफरमानी करता हूं। यानी आदमी जब देखे कि उसके मातहत अगर नाफरमानी कर रहे हैं तो गुस्सा आना वाजिबी बात है, लेकिन वो ये भी सोचे कि उससे ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन है जो उसका मालिक है, क्या वो अल्लाह ताला का फरमाबरदार है, क्या वो ये पसंद करता है कि अल्लाह उससे नाराज होकर उसको सजा दे। वलियाफु वलियस्फहु अला तुहिब्बुन अन यग़फिरल्लाहु लकुम, अल्लाह ने कहा ईमान वालों को चाहिए कि
माफ कर दें, दरगुजर करें। क्या तुम ये बात पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हारी मगफिरत कर दे? यानी इंसान ये देखे कि अगर मेरा हुक्म किसी ने नहीं माना है तो मैं भी तो किसी का हुक्म नहीं मानता हूं, लेकिन उसका हुक्म न मानकर भी मैं उससे माफी की उम्मीद रखता हूं, तो मैं भी अगर किसी को माफ करूंगा तो बहुत मुमकिन है मेरी इस खैर को देखकर अल्लाह ताला भी मुझे माफ कर दे। हल जज़ाउल इहसानी इल्ला इहसान, भलाई के बदला भलाई के सिवा क्या हो सकता है। हल जज़ाउ मिन जिन्सिल अमल, उलमा कहते हैं कि जज़ा आदमी के अमल ही की नौयत की होती है। वो माफ कर दे, अल्लाह माफ कर देगा। वो पर्दापोशी करे, अल्लाह उसकी पर्दापोशी करेगा। वो खिलाए, अल्लाह ताला उसको खिलाएगा। वो पिलाए, अल्लाह उसको पिलाएगा। तो अल्लाह का जो मामला बंदे के साथ है, बंदे के अमल की जिन्स में से होता है उमूमन। तो ये भी हदीस बता, ये भी कौल बताता है कि सलफ भी इस बात का एहसास रखते थे जब उनके खादिम वगैरह जो भी मातहत हैं कोई ऐसी बात करते जिस पे गुस्सा आता, तो इस बात को याद करते कि खुद मैं भी तो नाफरमान अल्लाह का हूँ, फिर भी मैं अल्लाह से माफी चाहता हूँ, चलो इसको माफी कर देना चाहिए। हदीस नंबर 17, एहसान की फजीलत। पिछली हदीस से मालूम हुआ गुस्सा फी नफ्सी ही बुरा नहीं है, लेकिन गुस्से में बेकाबू होना बुरा है, और गुस्से से बचने के लिए अऊज़ु बिल्लाह मिन शैतान रजीम कहना चाहिए, और आदमी को चाहिए कि वह अपने उयूब पर निगाह रखे। तो दूसरों के उयूब हल्के दिखाई देते हैं, उमूमन दूसरों के उयूब गुमान है और हमारे उयूब दलील है, हमारे लिए किसी गवाह की जरूरत नहीं है, लेकिन अक्सर औकात दूसरों के उयूब जो होते हैं वो हमारे जाविये निगाह के गलत होने की वजह से भी होते हैं। कई बातें ताल्लुकात में तो ऐसी होती हैं कि बदगुमानियां होती हैं और आदमी खामखा नाराज होता है। मैं गया बाजू से सलाम तक नहीं किया, आपकी बार मैं सलाम नहीं करूंगा, बस खत्म। हालांकि बेचारे ने देखा भी नहीं इसको, अगर देखता तो सलाम करता, लेकिन खामखा की बदगुमानी दिल में आई और उसका दुश्मन बन गया, नाराज हो गया। तो बहुत सारी नाराजगियां बदगुमानी का नतीजा होती है और इससे हमको मना किया गया है। हदीस नंबर 17, एहसान की फजीलत। अन अबी अला शद्दाद इब्न औस رضي الله عنه الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله كتب الاحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليره ذبيحته رواه مسلم. أبو يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان کو لکھ دیا ہے، لہذا جب تم جنگ میں دشمن کو قتل کرو تو اچھے طریقے سے قتل کرو، اور اگر تم جانور ذبح کرو تو اچھے طریقے سے بھلے طریقے سے ذبح کرو، اور تمہیں چاہیے کہ اپنی چھری جس سے تم ذبح کرتے ہو اسے اچھی طرح دھار کر لو، اور وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ اپنی چھری کو تیز کر لو، وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ اور اپنے ذبیحہ کو راحت پہنچاؤ۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ ہر چیز میں آدمی کو احسان کا طریقہ اپنانا چاہیے۔ احسان کیا ہے؟ ابن الملقن رحم اللہ فرماتے ہیں والاحسان هنا بمعنى الاحکام والاکمال، کسی کام کو اچھے طریقے سے، پختہ طریقے سے، سلیقے سے اور کامل طریقے سے کرنا، یوں ہی نہیں کر دینا بلکہ اچھے طریقے سے اس کو کرنا، سلیقے سے اس کو کرنا۔ والتحسین فی الاعمال المشروعۃ مطلوب، جتنے بھی اعمال اللہ تعالی نے مشروع کیے ہیں، جن کو شریعت میں مقرر کیا ہے، ان کو اچھے سے کرنا یہ مطلوب ہے۔ نماز پڑھے آدمی اچھے سے پڑھے، ذکر کرے اچھے سے کرے، اور اسی طرح سے لوگوں کے ساتھ احسان کرے تو بہترین طریقے سے کرے۔ تو جو بھی اعمال شریعت میں ہیں ان کو اچھے طریقے سے کرنا چاہیے۔ فَحَقٌ عَلَى مَنْ شَرَعَ فِي شَيْءٍ مِنْهَا أَنْ يَأْتِيَ بِهِ عَلَى غَايَةِ كَمَالِهِ، تو جو بھی آدمی
शरी आमाल में से किसी अमल को शुरू करें, कोई अमल करें उसमें वाकई हो तो उसे चाहिए कि कामिल तरीके से उसको करें, वजू करे अच्छे से करे, नमाज पढ़े अच्छे से पढ़े, रोजा रखे उसकी जो रोजे को बिगड़ने से बचाए, कामिल तरीके से रोजा रखे, उसकी शुरूत उसके आदाब उसके वाजिबात उसके अरकान सारी चीजों को अच्छे सलीके से करे, तो किसी भी अमल को अच्छे से करे। ويحافظ على آدابه المصححة والمكملة له کہ وہ اس کی جتنے بھی اس عمل کے آداب ہیں اور جس سے وہ عمل صحیح ہوتا ہے کامل ہوتا ہے ان سب آداب کی رعایت کریں۔ تو معلوم ہوا کہ احسان کے معنی ہیں جو کام بہترین طور سے جس طریقے سے کیا جاتا ہے اس کو بہترین طور پر کیا جائے، عمل کو اس کے بہترین طریقے پر کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا حکمتم فعدلوا، جب تم فیصلہ کرو لوگوں کے درمیان تو عدل کرو، عدل و انصاف کرو۔ واذا قتلتم فاحسنوا، جب تم جنگ میں دشمن کو قتل کرو تو اس کے ساتھ اچھے طریقے سے اس کو قتل کرو۔ فان اللہ محسن یحب المحسنین، اس لیے کہ اللہ تعالی محسن ہے محسنین کو پسند کرتا ہے۔ اللہ نے جو بنایا، اللہ نے جو عطا کیا، اللہ نے جو جنت بنائی، اللہ نے جو دین دیا یا جو بھی اللہ نے کیا سب بہترین ہے۔ انسان کو آپ دیکھیے، انسان کو اللہ نے کیسے بنایا، چہرہ ہے، چہرے میں آنکھیں، ناک، زبان اور کان اور دماغ، معظم اعضا اوپر ہے، پھر ہاتھ ہیں، پھر پاؤں ہیں، چلنا نیچے سے ہے پاؤں سے، ہاتھ ضرورت پیش آتی ہے چلتے پھرتے بھی بیٹھ کے بھی، اور پھر اوپر انسان کا چہرہ ہے، کھانا کھاتا ہے، منہ آگے ہے پیچھے نہیں ہے، آنکھیں برابر ایک ہی جانب ساری چیزیں، سوچیے آنکھیں ناک اور منہ سب ایک جانب ہے، اور آدمی ہمیشہ سنتا ہے تو سامنے کی جانب سے سنتا ہے عموماً، اس لیے کانوں کا رخ بھی اس طرف ہے لیکن پیچھے کی بھی آواز سن سکتا ہے۔ اور انسان کو اللہ رب العالمین نے کتنی ساری انگلیاں دی، ہاتھ بنائے تو کیسا بنایا، بغیر انگلی والے ہاتھ ہوتے تو کوئی چیز کاغذ اٹھا سکتا تھا، لقمہ بنا سکتا تھا، کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا، جوتے کا تسمہ باندھ سکتا تھا نہیں، اور پاؤں بنائے، آپ دیکھیں ہاتھ فولڈ ہوتے ہیں ایسے، اور پاؤں کیسے فولڈ ہوتے ہیں، پیچھے کی طرف، ہاتھ آگے کی طرف، کیونکہ ہاتھ سے لقمہ بنانا، چیزیں اٹھانا یہ کام ہے، لہذا ہاتھوں کو آگے اس طرح سے مڑنے والا بنایا، لیکن چلنا الٹا نہیں ہے، آگے کی طرف چلنا ہے تو پاؤں کو پیچھے مڑنے والا بنایا۔ چھوٹی سی چیز ہے جس پہ آدمی غور کر لے تو اللہ کا احسان مانے گا کہ اللہ نے جو بھی بنایا اچھے سے بنایا، پرندوں کو پر عطا کی، مچھلیوں کو تیرنے لائق بنایا پانی کے اندر، اور انسان کو زمین پر چلنے لائق بنایا، اور ساری صفات اس کو عطا کی، بولنے کی صفت دی، پیٹ کا کھانے پینے کا نظام دیکھیے، پیشاب پاخانے کا نظام دیکھیے، تو اللہ نے جو بھی بنایا اچھا بنایا۔ ان اللہ محسن، صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ احسان کرتا ہے، اللہ نے دین دیا، اللہ نے جنت کا راستہ دکھایا، اور اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے، بندوں پر احسان کرتا ہے، ان کے عمل سے 10 گنا زیادہ نیکیاں دیتا ہے، اور 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے، یہ احسان ہے، جتنا کیا اتنا ہی، بلکہ ان کے گناہ کو معاف کرتا ہے، اس کی طرف سے احسان ہی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے اگر دیکھا جائے نہیں گناہ کیا ہے تو سزا تو ملے گی، دنیا میں آپ دیکھیں کوئی آدمی غلطی کرے، قتل کرے، چوری کرے، غلطی ہوئی صاحب معاف کر دو، نہیں، سزا تو ہوگی تم کو، تم نے جو نقصان کیا ہے، جو غلطی کی، اس کی سزا ہوگی تم کو، معافی مانگنے سے معاف نہیں ہوگا، لیکن اللہ زندگی بھر کے گناہ اگر آدمی کے معافی مانگے، اللہ احسان کرتا ہے، اس کو معاف کر دیتا ہے، سارے گناہ بخش دیتا ہے۔ تو ان اللہ فان اللہ محسن یحب المحسنین، اللہ تعالی محسن ہے، احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یعنی اعمال کو بہترین طور پر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، جس میں سے حسن اخلاق اور مخلوق پر احسان بھی ہے۔ لیکن احسان ایک بہت بڑی چیز ہے کہ آدمی عبادت کریں
تو ایک دم اللہ تعالیٰ کی طرف قلب کو متوجہ کر کے کرے. ان تعبد اللہ کانک تراہ. احسان پوچھا جبریل نے کیا ہے؟ کہا تو اللہ کی عبادت ایسے کرے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے. اور اگر یہ نہیں کر سکتا تو اللہ تو تجھ کو دیکھ ہی رہا ہے. احسان بہت بڑی چیز ہے کہ وہ عبادات میں آئے گا، وہ اخلاق میں آئے گا، لوگوں کے ساتھ سلوک میں آئے گا، انسان جانور سب کے ساتھ. تو اسلام میں اصل چیز یہ ہے کہ ہم احسان کرنے والے ہوں سب پر. حتیٰ کہ یہاں پر دو مثالیں دی گئیں جن میں احسان کی صورت دکھائی نہیں دیتی ہے، کہ اس کو بھی اچھے سے سلیقے سے کرو. اس کو بھی یہ نہیں کہ قتل کیا جا رہا ہے تو تڑپا تڑپا کے مارو، ذبح کر رہے ہیں تو بالکل جانور کو تکلیف دے کر مارو، اس کو ذبح کرو، بلکہ ایسا طریقہ اپناؤ کہ کم سے کم تکلیف ہو اور مقصود حاصل ہو جائے. اسی لیے کہا کہ وَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا، جب تم قتل کرو تو احسان کا سلوک اس کے ساتھ کرو. دشمن بھی ہے، جنگ میں بھی قتل کر رہے ہیں، پچھلے زمانے میں کیا ہوتا تھا؟ تڑپا تڑپا کے مارا جاتا تھا، کان کاٹیں گے، ناک کاٹیں گے، آنکھوں میں یہ کر دیں گے، ہاتھ پاؤں اس کو کاٹ دیں گے، اس کو ذلیل کیا جاتا تھا. بہادر جب قتل ہوتا تو اس کا مطلع کرتے تھے، تو اس طرح سے ٹکڑے ٹکڑے اس کو کیا جاتا تھا. نہیں، سلیمان ابن بریدہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا امر امیرا علی جیش او سریتی، آپ کسی لشکر یا کسی سریا پر کسی کو امیر بناتے، اوصاہ فی خاصتہ بتقوی اللہ، اسے خاص طور سے تقوی کی تنبیہ کرتے، وصیت کرتے. ومن معہ من المسلمین خیرا، اور اس کے ساتھ جتنے مسلمان ہوتے تھے لشکر میں جنگ پہ جا رہے ہیں تو ان سب کو بھی خیر کی وصیت کرتے تھے، بھلائی کی وصیت کرتے تھے. ثم قال، پھر یوں کہتے، اغزو بسم اللہ فی سبیل اللہ، جاؤ جنگ پر اور جنگ کرو اللہ کے نام سے، اللہ کی راہ میں، اللہ سے مدد لیتے ہوئے، اللہ کے نام سے برکت اور مدد استعانت لیتے ہوئے، اور اللہ کی راہ میں، اپنی ذات کے لیے نہیں. قاتلوا من کفر باللہ، لڑو اس سے جو اللہ سے کفر کرے، اللہ کا انکار کرے. اغزو ولا تغلو، غزوہ جنگ کرو لڑو، لیکن غلول مت کرو، مال غنیمت میں خیانت مت کرو. ولا تغدرو، اور لوگوں سے عہد کو توڑو مت، غدر مت کرو، وعدہ کیا ان سے عہد کیا اور عہد توڑ دیا، نہیں، بلکہ ولا تغدرو ولا تمثلو، اور مثلا مت کرو. بعض روایت میں تمثلو ہے، لیکن علماء نے کہا کہ تمثلو زیادہ مناسب ہے، اس لیے کہ نہیں میں مبالغے کی ضرورت نہیں ہے. کہا ولا تمثلو، مثلا مت کرو، یعنی نہ کان کاٹنا جس سے لڑ رہے ہیں، اس کو تڑپا تڑپا کے مارنا، اس طرح سے مت کرو، ایسا قتل کر دو جنگ میں، بس ختم، تڑپانے کی ضرورت نہیں ہے، بربریت کی ضرورت نہیں ہے. ولا تمثلو ولا تقتلوا ولیدا، اور بچوں کو قتل مت کرو، بچوں کو قتل مت کرو. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ مطلع منع ہے، کہ جنگ میں بھی لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مارا جائے، اور ان کو پہلے ہاتھ کاٹ رہا، وہ چلا رہا ہے، تڑپ رہا ہے، پھر دوسرا، پھر اس طرح سے، یعنی جنگ میں کوئی پکڑا گیا اس کو مار رہے ہیں. آج آپ دیکھیے جنگوں میں کیا ہوتا ہے، آج جنگوں میں کیا، بلکہ جنگوں میں کیا آپ دیکھیں گے، کتنے علاقوں میں کسی نہ کسی وجہ سے کوئی پکڑا جاتا ہے چوری کرتے ہوئے یا جھوٹا الزام ہی لگا کے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو یہ ساری خرافات جو ہیں انسان سے اس کی انسانیت چھین لیتی ہے. تو اسلام میں چیز نہیں، جنگ میں بھی تم قتل کرو تو سلیقے سے قتل کرو، مجبوری جنگ، مجبوری جنگ، کیا کریں گے، اگر بغیر اس کے نہیں کام ہو رہا ہے تو جنگ کرنی پڑتی ہے. امن کی حفاظت کے لیے بھی بعض اوقات جنگ ہوتی ہے. کوئی ملک ہے امن و امان سے جی رہا ہے، کوئی دوسرے لوگ اس پر حملہ کر دیں، کیا کریں گے، حملہ کرنے دیں گے؟ نہیں، دفاع، جان مال کی، عزت کی حفاظت کرنے کے لیے پھر مجبوراً جنگ کرنی پڑتی ہے. یا کوئی حلیف ہے، کوئی اہل حق ہیں، ان کے ساتھ کوئی ظلم کا معاملہ کر رہا ہے، تو ان کے دفاع کے لیے یا ان کے خلاف جو دشمن ہے اس کو توڑنے کے لیے جنگ کرنی پڑتی ہے، اور بھی کئی اسباب اس کے ہیں. تو
उसमें भी ऐसा भी मौका आए तो उसमें क्या बताया गया कि एहसान का रास्ता ना छोड़ा जाए। इसी तरह से ज़बह का मामला है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन रहिमा वलौ ذبيحة عصفور رحم الله يوم القيامة, जो आदमी रहम करे चाहे वो एक परिंदा ही ज़बह कर रहा है उसके ऊपर भी अगर रहम करता है, उसके दिल में रहम पैदा होता है उसके ऊपर उसके लिए, तो अल्लाह ताला कयामत के दिन उसको उस पर रहम करेगा। यानी ज़बह कर रहा है लेकिन दिल में रहम आ गया। साहबी ने कहा अल्लाह के रसूल में जब ज़बह करता हूँ मुझको बहुत रहम आता है जानवर पे, तो आपने कहा कि जो रहम करेगा अल्लाह ताला कयामत के दिन उस पर रहम करेगा। तो इस्लाम इंसान से ऐसे हालात में भी जिसमें आदमी जानवर ज़बह कर रहा है उसको जानवर बन के ज़बह करने की तालीम नहीं देता है, पत्थर दिल हो जा और एकदम तू जानवर की तरह कर, नहीं, वो अपनी इंसानियत को, अपनी हमदर्दी को, अपनी खैर को, अपने अखलाक को न खोए, ऐसे मामलात में भी जहाँ मजबूर है। तो इसमें भी बताया गया कि वो अच्छे तरीके से ज़बह करे। मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अन उमर रضي الله عنه रआ رجلا يجر شاة ليذبحها, उमर इब्न खत्ताब رضي الله عنه ने एक आदमी को देखा कि वो बकरी को घसीट के ले जा रहा है ज़बह करने के लिए, فضربه بالدرع, उमर इब्न खत्ताब رضي الله عنه ने कोड़ा उस पर बरसाया, उस आदमी पे जानवर पे नहीं, आदमी पे क्या किया, कोड़े से मारा उसको। وقال سقها لا ام لك الى الموت سوقا جميلا, बुरा हो तेरा, अच्छे से ले जा उसको, सही तरीके से उसको ले जा, मौत की तरफ ले जा रहा है उसको, तो थोड़ा सलीके से, अब तो थोड़ा आखिरी वक्त है उसका, अब बदसुलूकी करके मत ले जा उसको। सुखा ला उम्मलक, ला उम्मलक अरबों में डांट के कहा जाता है, तुझे माँ ना मिले या तेरी माँ ना हो, माँ से महरूम हो, ला उम्मलक, सुखा ला उम्मलक इल अल्मौत सौ पंजबीब, मौत की तरफ ले जा रहा तो थोड़ा सलीके से ले जा उसको, आखिरी वक्त के ऊपर ऐसा उसके साथ ऐसा सुलूक कर रहा है, एहसान का सुलूक कर रहा है। इमाम अल-बैहक़ी ने इसको रिवायत किया है। इसी तरह से इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला रजुल वादिअ रिजलहु अला सफ़हति शाति, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक शख्स पर हुआ, वो पांव बकरी के बिल्कुल एक जानिब रखे हुए था, एक पहलू पर, वहुवा युहिद्दु शफ़रतहु, और उसको इसी तरह से लिटा के बकरी को और पांव उस पर टिका के इस तरह से, और छुरी जबा ये छुरी जो है तेज कर रहा था, वही तल हादू इलैही भी बसरीहा, और बकरी उसको आंख से देख रही थी, छुरी वो जो है तेज कर रहा है उसको, बकरी के सामने छुरी तेज कर रहा है उसको, और रुका कर ठहर जरा आप तुझको जबा करने वाला। फकाला अफला कब्ल हादा, आपने कहा ये काम पहले ही क्यों नहीं कर लिया, ये काम पहले ही क्यों नहीं कर लिया, तुरीद अन तुमीतहा मौततैन, क्या दो बार मारना चाहता है तू उसको, क्या उसको दो मौतें मारना चाहता है, यानी अभी ज़बह करने वाला है लेकिन डरा धमका के एकदम, हाँ देख अब चोरी आई है, अब देख तेरा काम होने वाला है, इस तरह से बकरी को लिटा के रखा है और सता के तड़पा के तकलीफ दे के उसको ज़बह करेगा, पहले ही से कर लेना चाहिए, एक पाँव रखा हुआ इधर और एक धार यहाँ पे उसको जो है तेज कर रहा है चोरी, तो ये तरीका इस्लाम का नहीं। इतनी रियायत जानवरों के बारे में भी इस्लाम में की गई है, तो इंसान की जान उसकी कितनी कदर इस्लाम में होगी, गौर करने की चीज़ है। इस हदीस को इमाम अत-तबरानी ने अल-औसत में रिवायत किया और शेख अल-अल्बानी ने अस-सहीहा में इसको जिक्र किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर-रहीमून यरहमहुमुर रहमान, रहम करने वाले रहमान उन पर रहम करेगा या उन पर रहम करता है, इरहमु मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा, तुम उन पर रहम करो जो जमीन पर है, जो आसमान पर हैं वो भी तुम पर रहम करेगा। इस हदीस से बात मालूम होती है कि अगर इंसान जमीन पर जो हैं, इंसान हैं जानवर भी हैं, इसीलिए आप देखेंगे कि एक फाहिशा औरत ने एक कुत्ते को पानी पिलाया, उस पर रहम करके उसको पानी पिलाया, उसकी प्यास और उसकी तकलीफ को देखकर अल्लाह ताला ने इतनी नेकी की बुनियाद पर उस औरत की मगफिरत कर दी। इससे मालूम होता है कि कबायर भी बाज़ नेकियों की बुनियाद पर अल्लाह चाहे तो माफ़ कर देता है।
एक है कफारा, एक है मगफिरत। तो कफारा इन तजतनिबु कबाइर मा तुनहौना नुकफिर अनकुम सय्यातुकुम, जैसे आगे आएगा। तो कबीरा गुनाहों से आदमी बचता रहे, जो नेकियां करता है उन नेकियों से उसके सगीरा छोटे गुनाह धुलते रहते हैं, माफ होते रहते हैं। लेकिन कभी अल्लाह मुमकिन है कोई नेकी किसी की अल्लाह को पसंद आ जाए, अल्लाह ताला उस पूरे शख्स की मगफिरत ही करते हैं। तो कौन सी नेकी अल्लाह को पसंद आए अल्लाह ही जानता है। इसलिए हर नेकी को अच्छे से करना चाहिए, इखलास के साथ, इत्तिबा के साथ, बेहतरीन तौर पर आदमी करे। एहसान क्या है? यही है कि आदमी किसी भी काम को अच्छे तरीके से करे। और नेकी को अच्छे तरीके से करने की बुनियादी सिफत क्या है? कम से कम दो चीजें उसमें, एक वो खालिस अल्लाह के लिए हो, दो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। उस नेकी में रियाकारी ना हो, वो गैरुल्लाह के लिए ना हो, और वो नेकी बिदअत वाले तरीके से ना की जाए बल्कि सुन्नत के मुताबिक की जाए। फिर उसके बाद जायद औसाफ और हैं, खुशु के साथ नमाज पढ़ना और नमाज के सारे आदाब की रियायत करना और इला आखिर ही सारी नेकियों की चीज़ है। तो एक आदमी को चाहिए कि वो नेकियां करे, अच्छे से करे। हदीस नंबर 18, तकवा और गुनाहों का कफ़ारा। अन अबी दर जुंदुब इब्न जुनाद व अबी अब्दुर्रहमान मुआद इब्न जबल रदियल्लाहु अन्हुमा أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وقال حديث حسن وفي بعض النسخ حسن صحيح أبو ذر جندب ابن جنادة رضي الله تعالى عنه اور أبو عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنه ये दो सहाबी हैं। दोनों सहाबियों से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तकिल्लाह हैतुमा कुंत, अल्लाह से डरता रह जहां कहीं तू हो, कहीं भी हो अल्लाह से डर। व अत्बिउ सय्यिअतल हसना तमहूहा, और बुराई तुझसे हो जाए उसके बाद फौरन कोई भलाई कर ले वो उस बुराई को मिटा देती, और लोगों के साथ हुस्न खुलुक अच्छे अखलाक से पेशा, लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेशा। इस हदीस को इमाम तिर्मिदी ने रिवायत किया है और कहा कि यह हदीस हसन है, और बाज नुस्खों में इमाम तिर्मिदी का कौल है कि यह हदीस हसन सही है। इस हदीस में तीन बातें बयान की गई हैं। एक, हर जगह जहां कहीं आदमी हो तकवा का इल्तिजाम, तकवा का एहतमाम, अल्लाह के खौफ से अल्लाह की मना की हुई चीजों से बचना, इसका नाम तकवा है। अल्लाह से डर के ऐसे हर काम से बचना जिससे अल्लाह नाराज होता है। नंबर दो, गलती के बाद नेकी के जरिए उसका तदारुक, उसकी भरपाई। गलती हर एक से होगी, गलती की भरपाई का मिजाज अपने तकवा की तकमील और उसकी हिफाजत। तीन, लोगों के साथ अच्छे अखलाक और अच्छे सलूक से पेश आना, लोगों के साथ अच्छा सलूक करना, अच्छे अखलाक से पेश आना। तकवा क्या है? अल्लाह का खौफ, असल उसकी अल्लाह का खौफ है। और तकवा के माना बचाव के होते हैं, वका बचाने को कहते हैं। फवकाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौम, अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन के शर से उन्हें बचा लिया। तो तकवा में बचाव के माना पाए जाते हैं, अल्लाह ताला के अज़ाब, अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचने के लिए आदमी उन वसायल से बचता है जो अल्लाह की नाराज़गी का दरवाज़ा खोलते हैं। गुनाह अल्लाह ताला की नाराज़गी का दरवाज़ा खोलता है, अल्लाह नाराज़ होता है जब बंदा गुनाह करता है। तो अल्लाह के हुक्मों को तोड़ना और अल्लाह ताला की मना की हुई चीज़ों में वाकई होना, ये अल्लाह को नाराज़ करता है। क्यों? अल्लाह बादशाह है, अल्लाह के हुक्म की ताज़ीम ज़रूरी है और ताज़ीम के साथ उसकी तामील ज़रूरी है। तो तकवा ये है कि एक इंसान कल्ब की सतह पर अल्लाह से डरे, इसलिए कि आपने फरमाया अत्तक़्वा हुना
وہ یشیر الی صدرہ ثلاث مرات, آپ نے سینے کی طرف اشارہ کر کے کہا تقوی یہاں ہوتا ہے, تقوی یہاں ہوتا ہے, تین مرتبہ آپ نے اس طرح سے کیا. تقوی سینے میں ہوتا ہے, اصلا وہ اللہ کا خوف ہے, لیکن اللہ کا خوف صرف قلب کی سطح پر ہو اور عملی زندگی میں اس کا اظہار نہ ہو تو ایسا خوف معتبر نہیں, عملی زندگی میں بھی اس کا اظہار ہونا چاہیے. ایک آدمی واقعی اللہ سے ڈرتا ہے اور اللہ کی سزا سے بچنے کے لیے کچھ نہیں کرتا ہے تو یہ خوف کس کام کا. تو زندگی میں اگر محرمات سے اجتناب ہے تو واقعی یہ تقویٰ کی تکمیل ہے, ورنہ تقویٰ ناقص ہے. تو کہا کہ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, کہا کہ زاد راہ ساتھ میں لے لو, حاجیوں کے لیے کہا اپنے ساتھ سفر کا توشہ لے لو, کھانے پینے اور ضرورت کی چیزیں جو لگتی ہیں سفر میں ساتھ لے لو. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, کہا اس لیے کہ سب سے بہترین توشہ, سب سے بہترین زاد راہ تقویٰ والا ہے, کہ دنیا کا سفر ہو یا آخرت کا, دنیا کے سفر میں بھی آدمی کو چاہیے کہ تقویٰ کا اہتمام کرے. اپنا دیش چھوڑ کے کسی اور علاقے میں ہیں, اجنبی ہیں, سب لوگ کوئی پہچانتا نہیں, گناہ آسان ہو جاتے ہیں. تو تقویٰ چھوڑ کے نہ جائیں, بلکہ کھانا پینا تو بعد کی چیز ہے, وہ جسم کی غذا ہے, وہ انسان کے جسم کی بقا اور اس کی حفاظت کے لیے ہے, موت سے اور بیماری سے بچنے کے لیے ہے, لیکن اصل بیماری تو روح کی بیماری ہے, قلب کی بیماری ہے. اس کے لیے ساتھ میں تقویٰ لے لو, کیونکہ گناہ روح کو, انسان کے قلب کو بیمار کر دیتے ہیں. تو ساتھ میں تقویٰ بھی لے لو, یا ایسا زاد راہ لو جو تقویٰ کی روشنی میں حلال ہو. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, اور اللہ مجھ سے ڈرو, وَاتَّقُونِ مجھ سے ڈرو اے عقل مندو. عقل مندی کا تقاضا بے فکری, لاپرواہی نہیں, عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان اللہ سے ڈرنے والا ہو, اور اللہ تعالیٰ کی معرفت ایک انسان کو اللہ سے ڈرنے والا بناتی ہے. اللہ کو جتنا انسان پہچانتا ہے اتنا اللہ کی ناراضگی سے بچنے والا ہوتا ہے. ماضی میں اللہ نے بڑی بڑی قوموں کو غرق کر دیا اور ان کو زمین میں دفن کر دیا, بڑے بڑے بادشاہ دنیا میں آئے اور چلے گئے, کوئی ٹک نہیں پائے. اللہ تعالیٰ نے قوموں کی قوموں کو تباہ کر دیا جنہوں نے اللہ کے خلاف بغاوت کی, کوئی طاقت اللہ کے مقابلے میں ٹھہر نہیں سکتی ہے. جو آدمی یہ دیکھتا ہے اس کو احساس ہوتا ہے کہ نہیں, بڑی سے بڑی طاقت بھی اللہ کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. اس کے دل میں اللہ کی عظمت کا احساس پیدا ہوتا ہے, وہ اللہ سے ڈرتا ہے کہ میں کیا ہوں. اور جنہیں اللہ نے ہلاک کیا ان کی شریعت کی مخالفت کی بنیاد پر, نبیوں کی مخالفت کی بنیاد پر, تو اگر میں نے اعتقاداً وقولاً وعملاً کوئی مخالفت کی, اللہ مجھے بھی دنیا میں سزا دے سکتا ہے. اللہ کی سزا آخرت میں تو ہے, دنیا سے شروع ہوتی ہے. تو ایک آدمی ڈرے, یہ ڈرنا انسان کی عقل مندی کا تقاضا ہے. کوئی آدمی گاڑی چلا رہا ہے اور بالکل بریک نہیں لگاتا ہے اور گاڑی سب چھوڑ دیا ہے, سٹیرنگ اور سب چل, کچھ نہیں ہوتا ہے, کوئی آدمی ایسے آدمی کو عقل مند نہیں کہے. عقل مند آدمی محتاط ہوتا ہے. محتاط وہی ہوتا ہے جو خطرے کا احساس رکھتا ہے. احتیاط کون کرتا ہے, کچھ نہیں ہوتا ہے, وہ کچھ ہو جائے گا, بچے کو وہاں مت جاؤ گر جاؤ گے, یہ مت کرو نقصان ہوگا, فلاں بزنس میں پیسہ مت ڈالو نہیں چلے گا, اس طرح سے مت چلو, گاڑی مت چلاؤ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. انسان کو اگر خطرے کا احساس نہ ہو تو ایسا آدمی نادان ہے. عقل مند آدمی وہ ہے جسے خطرات کا احساس ہو اور ان خطروں سے بچنے کے لیے وہ احتیاطی تدابیر اختیار کرے. لہذا کہا وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, اے عقل مندو مجھ سے ڈرو. معلوم ہے کہ عقل کا تقاضا اللہ کا خوف ہے, بے خوفی نہیں. ایمان کا تقاضا اللہ کا خوف ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. ایمان کا تقاضا اللہ کا خوف ہے. علم کا تقاضا اللہ کا خوف, اس کی خشیت ہے. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, اللہ سے اس کے بندوں میں وہ ڈرتے ہیں جو علماء ہیں, علم والے ہیں. معلوم ہے کہ علم جب آتا ہے تو انسان کی بے فکری ختم ہو جاتی ہے,
इंसान में एहतियात और अल्लाह ताला का खौफ पैदा होता है, आखिरत की फिक्र पैदा होती है। तो ये चीज़ यहाँ पर कहा कि तक्वा ये है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसी का भी तक्वल्लाह, उसी का भी तक्वल्लाह तआला फी सिर्रि अम्रिका व अलानियति, मैं तुझे वसीयत करता हूँ अल्लाह से डरने की, तेरी तन्हाई में भी और तेरे अलानिया ऐसे हालात में भी जबकि लोगों के दरमियान हो, अंदर से भी और बाहर से भी, फी सिर्रि अम्रिका व अलानियति, सिर्रन व अलानियतन दोनों इतबार से अल्लाह से डरने की तलकीन करता हूँ। चाहे तू लोगों के दरमियान मस्जिद में हो या फिर अपने कंपार्टमेंट में हो, अल्लाह से डर, जो काम लोगों के सामने नहीं करता तन्हाई में भी मत कर, गुनाह से बच। बाहर लोगों के मजमे में तू अखलाक वाला दीनदार है, बी बच्चों के दरमियान तू जालिम है और बदजुबान है, नहीं, छुपे खुले हर हाल में अल्लाह से डर, क्योंकि मखलूक देखे न देखे अल्लाह ताला देखता है। तो अल्लाह ताला के देखने का, अल्लाह के जानने का, अल्लाह के सुनने का एहसास इंसान को जब हो जाए तो उसकी जिंदगी तन्हाई में भी अच्छी होती है, चाहे वो मजमे में हो या तन्हा हो, सही जीता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इत्तकिल महारिमा तकुन अबदन नास, अल्लाह ताला की हराम की भी चीजों से बच तो सबसे ज्यादा इबादत गुजार बंदा बन जाएगा। बंदगी की असल क्या है? अल्लाह के हुक्म को पूरा करना। हम गुलाम हैं, अच्छा गुलाम कौन? जो मालिक की माने, मालिक का हुक्म माने, और जिसे मना किया है उससे रुके। और वाकई इंसान का पहला इम्तहान यही था कि उससे, जिस चीज से मना किया है रुक जाओ। शैतान का हरबा यही है कि जो चीज अल्लाह ने मना की उसी में ले जाएगा। और अमूमन जो चीजें मना है उन चीजों में कहीं ना कहीं रगबत है, जो चीजें मना हैं उनमें कहीं ना कहीं लज्जत का और खिंचाव का पहलू है। ये तेरा इम्तहान है। वला तकरबा हादी शजरा, उस पेड़ के करीब मत जाना, दुनिया में इम्तहान है। तो रुकना किसकी वजह से रुकता है? पुलिस देख रही है, सीसीटीवी लगा है, लोग देख रहे हैं, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह की वजह से रुकना ये इंसान को वाकई अल्लाह का बंदा बनाता है, किसी और की वजह। रोजे में क्या होता है? आदमी किसकी वजह से रुक रहा है? कोई नहीं है, घर के अंदर अकेला हूं, सामने खजूर रखी हुई है और सहरी का कुछ अच्छा खासा बचा हुआ भी है। अब फ्रिज खोलता है, देखता है शाम के लिए है कि नहीं, दिल बोला कौन देख रहा है, खा ले क्या होता है, लेकिन नहीं, अल्लाह ताला तो देख रहा है, कोई नहीं देख रहा, मैं रोजा क्यों खराब करूं? एक दिन का रोजा खराब नहीं करना है, जिंदगी भर की नेकियां खराब करना है, अपने दीन को खराब करना है, नहीं। तो एक इंसान हलाल से बचता है, हराम से मिम्बाब अवला उसको बचना चाहिए। हलाल से किसकी वजह से बचा? अल्लाह की वजह से। हराम से किसकी वजह से बचना चाहिए? अल्लाह की वजह से। तो एक इंसान वाकई बेहतरीन बंदा कब बनता है? अल्लाह ने मना किया खलास, दिल चाह रहा है कि खाऊं पीऊं लूं पहनूं, नहीं, दिल चाह रहा है कि गाने सुनूं, नहीं, दिल चाह रहा है फिल्में देखूं, नहीं, दिल चाह रहा है जुबान गलत इस्तेमाल करूं, नहीं, क्यों नहीं? अल्लाह ने मना किया। अरे क्या गलत है इसके अंदर? नहीं, बस अल्लाह ने मना किया, समझ में आए ना आए। इत्तकिल महारिम तकुन अबदन नास, सबसे बेहतरीन बंदा तो बन जाएगा, इबादत गुजार बंदा, जब तो अल्लाह की हराम चीजों से बचे। बल्कि अल्लाह ताला की विलायत तक्वा पर मिलती है, मनमानी पर, ख्वाहिश की पैरवी पर नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनु व कानू यत्तकून, खबरदार, अल्लाह के औलिया, उन पर न कोई खौफ है और न गमगीन होंगे। न खौफ है मुस्तकबल का, न गम होगा माजी का, न सजा न महरूमी, मुस्तकबल की सजा नहीं, कोई अंदेशा नहीं, और माजी में खोने का गम नहीं, उससे बेहतर अल्लाह ता करेगा जो छोड़ के जा रहे हैं। अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, कौन है ये लोग?
कौन अल्लाह के वली हैं? तो अल्लाह ने कहा दो बातें उनमें हैं। नंबर एक, अल्लदीन आमनु, ये वो लोग हैं जो ईमान लाए, वह कानू यत्तकून, और तकवा शियार जिंदगी गुजारते रहे, परहेजगारी के साथ अल्लाह से डर कर बुराइयों से बचने वाले बने रहे। कल्ब की सतह पर ईमान, जिंदगी में ईमान हो, अल्लाह की तमाम बातों पर यकीन और तौहीद का एहतमाम। अल्लाह का मकाम किसी को नहीं देना, आमनु, अल्लाह और उसके रसूल की तमाम खबरों को तस्लीम करना, उस पर यकीन करना, उसको कबूल करना। वकानु यत्तकून, और अमली सतह पर वो परहेजगार थे, बचते थे हर उस काम से जिससे अल्लाह नाराज होता है। तो ये कौन है? अल्लाह के वली। उल्टी सीधी हरकतें दिखाने वाले नहीं कि बगल में हाथ डाल के डॉलर निकालते हो अमेरिका के, इसको वली नहीं कहते हैं। वली कौन है? कि जो अल्लाह के हुक्मों को पूरा करे, जिसका अकीदा सही हो और उसकी जिंदगी में तकवा दिखाई देता है, नमाजें छोड़ता है, ये अल्लाह का वली होगा। ये बाबा दिल की नमाज पढ़ते हैं, दिल का खाना कभी खाते हैं? देखिए आप, यानी कितना अंधा होता है इंसान, बैठे मुरीद सब सामने बाबा के, अब कोई आदमी नया आता है, न्यू कमर, बोलता नमाज, बाबा नमाज नहीं पढ़ते? बोले तू यहां दिखाई दे रहे बाबा तुझको, लेकिन अभी मक्का में हो, मक्का में गए पढ़ के आए, तुझको यहां दिख रहे लेकिन वहां भी हो। फिर थोड़ी देर होती, चलो मजलिस खत्म, क्या हुआ? बाबा का खाने का टाइम हुआ। अरे खाने के लिए से क्यों नहीं जाते जैसे नमाज के लिए गए? यही बैठे हैं लेकिन खा के भी आ गए। बदतमीज, बाबा की शान में गुस्ताखी करता है, निकल बाहर यहां से। धोखेबाज लोग हैं, शरीयत का लिहाज नहीं रखते हैं, ना चेहरे पे दाढ़ी है, ना कोई शरीयत का लिहाज है, ना नमाजों का कोई पता है, ना जुबान, ना इल्म दीन का कुछ है। एक मसला पूछे तो मालूम नहीं होगा। हमारे यहां पर एक साहब ने कहा, क्योंकि वालिद साहब के बारे में बता रहे थे, महबूबी फिरके के पहले, अब अल्हम्दुलिल्लाह सलफी हैं, कहा कि पीर साहब बैठे थे, उनके वालिद साहब ने एक सवाल पूछा, तो साथ वाले जितने लोग बैठे हुए थे उन्होंने कहा क्यों सवाल पूछ रहा हूं? कहा इतने साल से हमने नहीं पूछा, तू कहां से पूछ रहा है? इतने साल से हमने नहीं पूछा, तू कहां से पूछ रहा है? सोचिए, यानी उनके नजदीक मुरीद बनने का मतलब ये पूछना नहीं, पूछना नहीं। जो मुरीद पीर की उल्टी भी सीधी होती है, ये तकवा नहीं है, तकवा ये विलायत नहीं है। तो तकवा वाला आदमी ही वली होता है। इसीलिए इज्जत अल्लाह के यहाँ किसके लिए है? जो तकवा शियार हो, इज्जत के लायक वो है। मां, दौलत, खूबसूरती, सेहत, दुनिया का ओहदा नहीं। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम्हें सबसे ज्यादा इकराम के लायक, शर्फ वाला, इज्जत वाला अल्लाह के नजदीक कौन है? जो तुम्हें ज्यादा तकवा वाला है। फिर चाहे वो गरीब हो, चाहे वो बदसूरत हबशी हो, चाहे मुफलिस हो, उसके पास कुछ भी ना हो, उसके पास अल्लाह उसका दीन है, तो ऐसा आदमी अल्लाह का वली है। तो कहा इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम्हें सबसे ज्यादा शर्फ वाला वो है जो तुम्हें ज्यादा तकवा वाला है। मालूम है कि तकवा असल शर्फ है इंसान का, माल दौलत और दुनिया की डिग्रियां नहीं। इंजीनियर है, डॉक्टर है, ठीक है, अच्छी बात है, अल्लाह के नजदीक इंजीनियर बनने से मकाम मिलता, इंजीनियर हो तकवा वाला हो अब मकाम मिलेगा, डॉक्टर हो तकवा वाला हो, टीचर हो तकवा वाला हो, मैकेनिक है तकवा वाला हो, तो ये शर्फ वाला है चाहे गरीब क्यों हो, चाहे गरीब क्यों हो। तो पहली चीज बताई क्या है? इत्तकिल्लाह हैतुमा कुंत। नंबर दो, وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُوهَا, बुराई हो जाए तो उसके बाद नेकी कर लें, वो नेकी उस बुराई को मिटा देगी। मालवा की नेकियां बुराइयों को मिटाती हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, إِن تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا। अल्लाह ने फरमाया, إِن تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ, तुमको जिन बुरी बातों से, बड़े बड़े गुनाहों से मना किया गया है, उनसे तुम इज्तिनाब करते रहो, बचते रहो, नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम, हम तुम्हारी छोटी छोटी गलतियों को का कफारा कर देंगे। इन नेकियों, जो नेकियां तुम करते हो, उनके बदले उन बुराइयों को मिटा देंगे, अपनी तरफ से कफारा कर देंगे। तो मालूम है कि बड़े गुनाहों से बचने वाले के
छोटी गलतियों का कफारा हो जाता है। जैसे अल्लाह ने फरमाया इन्नल हसनाति युधिबन सय्यात, नेकियां बुराइयों को मिटा देती है। जब आदमी वजू करता है मसलन, तो वजू करता है तो वजू के कतरों के साथ उसके गुनाह झड़ते हैं। मस्जिद की तरफ चलता है, एक एक कदम पर एक नेकी मिलती है, एक गुना माफ होता है। तो जैसे जितनी नेकियां आदमी करता है, अल्लाह ताला ऐसा रहीम है, वो सखी है, करीम है, कि वो बंदे की नेकियों की वजह से उसको नेकी तो देता ही देता है, लेकिन उसके गुनाह को भी माफ कर देता है। इसको कफारा कहते हैं कि नेकी से गुनाहों का मिटना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अस्सलावातुल खम्स वल्जुमातु इला जुमा व रमदानु इला रमदान, पांच नमाजें और एक जुमा से दूसरा जुमा और एक रमदान से दूसरा रमदान, मुकफ्फिरातुम मा बैनहुन्ना इज़ा जतनबल कबाइर, ये सारी चीजें दरमियान में होने वाली गलतियों के लिए कफारा बन जाते हैं, शर्त यह है कि आदमी कबीरा गुनाह से बचता रहे। छोटी छोटी गलतियां जो होती रहती हैं, अल्लाह ताला इन नेकियों की बदौलत उन छोटी गलतियों को माफ करता रहता है, शर्त यह कि आदमी बड़ा गुनाह न करे, बड़ा गुनाह माफ नहीं होता है। तो ये मुस्लिम की रिवायत है, बल्कि बड़ा गुनाह करें तो कफारे में रुकावट हो जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में फरमाते हैं अला अदुल्लुकुम अला मा युकफिरुल्लाहु बिही मिन अल-खताया व यज़ीदु फिल हसनात, क्या मैं तुम्हें एक ऐसी चीज न बताऊं, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज न बताऊं कि अल्लाह ताला उसकी बुनियाद पर गुनाहों का कफारा कर देता है, गुनाहों को मिटाता है और यानी खताओं को मिटा देता है और नेकियों को बढ़ा देता है। क्या है वो नेकियां? इस्बाग़ुल वुदू इलाल मकरूहात, कराहत की हालतों में पूरा पूरा वजू करना, सर्दी के दिन चल रहे हैं, कामिल वजू करना, वजू पूरा करने से जी नहीं चुराना, कामिल वजू करना। वकतरतुल खुता इलाल मसाजिद, और मस्जिद की तरफ कई कदम चल के जाना, कसरत अकदाम, कई कदम यानी दूर मस्जिद है, या बार बार मस्जिद जाना, कसरतुल खुता इलाल मसाजिद, वंतिज़ारुस सलाति बादस सला, और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतजार में रहना, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतजार में रहना। इब्न माजा ने इसको रिवायत किया है और इस बाब में और भी हदीसें आई हैं। इससे मालूम होता है कि इन नेकियों से मस्जिद की तरफ जाना, कामिल वजू करना और नमाजों का इंतजार करना, अल्लाह ताला इनके बदले नेकियां बढ़ाता है और गुनाह को मिटाता है। तो एक इंसान से जब गलती हो जाए तो उसके बदले वो भलाई कर लें, वो उसको मिटा देगी। उलमा ने कहा एक तो ये कि फी नफ्स ही उसके नाम आमाल से मिटा देगी, ये भी मुमकिन है, या वो भलाई कयामत के दिन उसके गुनाहों के मुकाबले में जब आएगी तो उसके मुकाबले में होने की वजह से वो गोया के कल आदम हो जाएगा, मीजान में नेकी जब तुलेगी तो उसके बिलमुकाबिल बुराई जो होगी उसके लिए क्या होगा, ये नेकी उसके मुकाबले में गालिब आएगी। दोनों बातें उलमा ने कही हैं। तो जाहिर ही उसका राज है कि अल्लाह ताला गुनाहों को क्या करता है, यम्हु का जो लफ्ज आया है मिटा देने के लिए होता है, यम्हुल्लाहु बिहिन्नल खताया, कि अल्लाह ताला इनके जरिए उसकी खताओं को मिटा देता है। तो अल्लाह ताला इंसान के गुनाहों को मिटाता है, बल्कि बाज़ रिवायतों से जैसे नमाजों वगैरह को अगर सही ढंग से आदमी पढ़े तो शेख रज़बानी वगैरह ने कहा कि इससे कबीरा गुनाह भी माफ हो सकता, जैसे हज के बारे में और नमाज के बारे में आया है कि एक आदमी अगर दिन रात में पांच नमाजें पढ़े, उसकी मिसाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा है जैसे एक आदमी के घर के बाहर एक नहर है और उसमें वो दिन में पांच मरतबा गुस्ल करता है। आपने फरमाया हल युबकी मिन ज़ालिका मिन दरन शैअन, हल युबकी ज़ालिका मिन दरन शैअन, क्या ये चीज ये पांच मरतबा गुस्ल करना उस पर कोई गंदगी छोड़ेगी, ये चीज उस पर कोई गंदगी बाकी रहेगी? कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल, ला युबकी मिन दरन शैअन, का कदालिका मतलु सलावातिल खम्स यम अल्लाह बिहिन्नल खताया, यही मिसाल पांच नमाजों की है
अल्लाह ताला इनके जरिए से खताओं को मिटा देता है। जब आदमी गुस्ल करके बाहर निकलता है और हदीस में कि कोई उस पर गंदगी बाकी नहीं रहेगी, तो फिर वो कैसे उस पर गुनाह बाकी रहेंगे। इससे भी बाज़ उलमा ने इस्तदलाल किया, या जैसे हज की मिसाल है कि ऐसा लौटेगा जैसे उस दिन था जिस दिन माँ के पेट से जन्म लिया था। तो माँ के पेट से बच्चा पैदा होता गुनाह के साथ आता है, शर्त यह है कि वो अच्छे से करे। और अगर गौर करे आदमी तो नमाज में अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कथीरा आदमी पढ़ता है, उसमें अगर शऊर के साथ उसको पढ़े तो ये खुद उसके लिए तौबा व इस्तिग़फ़ार हो जाएगा, तो उसके गुनाह तौबा से वैसे भी माफ़ हो जाएंगे। तो मालूम है कि नमाज में आदमी का ध्यान होना चाहिए, और जो मांग रहा है जो पढ़ रहा है उसको वो समझ के अपनी तलब के साथ पढ़े, न कि बस रस्मी कलिमा जुबान से निकाल दें। नंबर तीन, अखलाक, हुस्न अखलाक। आपने फरमाया इन्ना मिन खियारिकुम अहासिनुकुम अखलाका, तुम में सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो अखलाक में तुम में बेहतर हो। पहली चीज क्या बयान की, तकवा का एहतमाम करो। लेकिन तकवा का दायमी एहतमाम इंसान से नहीं हो पाता, कुल्लु इब्न आदम खता, आदम की औलाद खताकार है, तो तकवा कभी कभी मजरूह होता है, उससे इंसान से गलतियां लग्जिशें होती हैं। तो तकवा का मुतालबा ये है, तकवा का तकाजा ये है कि लग्जिश हो जाए तो फौरन तदारुक उसका करें, भरपाई कर लें, उस लग्जिश में बाकी ना रहें, उसके असर को जायल करने की फिक्र करें। और तीसरी चीज बताई कि अच्छे अखलाक से लोगों के साथ पेश आए। आपने फरमाया इन्ना मिन खियारिकुम अहासिनुकुम अखलाका, तुम्हें बेहतरीन लोग वो हैं जो अखलाक में दूसरों से बेहतर हो। इमाम अल-बुखारी मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। अच्छा अखलाक क्या है, अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह ने अच्छे अखलाक के बारे में बताया कि क्या होता है अच्छा अखलाक का। तीन चीजें हैं, हुआ बस्तुल वज्ह व बदलुल मारूफ व कफुल अदा। अच्छा अखलाक क्या है, तीन चीजों का नाम है। नंबर एक, बस्तुल वज्ह, लोगों से खुश मिजाजी के साथ मिलना, खुश मिजाजी के साथ मिलना। मेहमान आ गए आपके घर पे, बता के नहीं आया, अब आप उसका चेहरा घूर रहे हैं क्यों आया था, कोई रास्ते में मिल गया, आप देख रहे हैं उसको, तू पहले सलाम करता है मैं पहले करूं, बस तो वज मुलाकात हुई, खुश मिजाजी से मिलना। चाहे आपको कितना ही टेंशन हो घर में, जो भी हुआ हो आपके भाई, आप बाहर थोड़ी ना उसका गुस्सा उतारेंगे, वो आपका घर का मामला है। बाहर कोई आपसे मिलता है, अच्छे से मिलना, उससे उसका इकराम करना, खुशी का इजहार करना। मुसलमान को देखकर मुस्कुराना भी नेकी है, ये भी सदका है। तबस्सुम कफी वजह अखीका सदका, हदीस में तेरा अपने भाई को देख के मुस्कुराना भी सदका है, तेरा अपने मुसलमान भाई को देखकर मुस्कुराना भी सदका है, उस पर भी सदके का सवाब मिलता है। कहा हुआ बस्तुल वजह व बदलुल मारूफ, और लोगों पर मारूफ को खर्च करना, माल है कोई नेमत आपके पास है, आप दूसरों पर उसको खर्च करें, बदरुल मारूफ व कफुल अदा, और लोगों से अपनी तकलीफ या तकलीफ को रोक लेना, लोगों को तकलीफ से बचाना, तो खैर देना शर से महफूज करना और अच्छे अखलाक से पेश आना। बाज़ अवकात आदमी एहसान करता है, नुकसान से बचाता है, लेकिन बदतमीजी करता है, एहसान जताता है, अकड़ता है, घमंड करता है, नहीं, खुश अखलाकी से पेश आना, खुश मिजाजी से मिलना, और भलाई अपने पास जो उनको देना, वह मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िकून, और जो शर की चीज़ें, चाहे हमारा शर हो या कोई और शर हो, उससे उनको महफूज रखने की कोशिश करना। ये तीन चीज़ें अच्छा अखलाक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक को ईमान से जोड़ा है, आपने फरमाया अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनहुम खुलुका, ईमान में सबसे ज्यादा कामिल लोग वो हैं जो लोगों में ज्यादा अच्छे अखलाक वाले, ईमान वालों में कामिल तर ईमान वाले वो हैं जो उनमें अखलाक में दूसरों से बेहतर। मालूम हुआ कि अखलाक और ईमान का बाहम रब्त है, अखलाक का बिगाड़ ईमान का बिगाड़ है, अखलाक का बिगाड़ ईमान के बिगाड़ का नतीजा है, और अखलाक का संवरना ईमान के संवरने की अलामत है। एक इंसान का अखलाक अच्छा है इस बात की अलामत है कि उसका ईमान अच्छा है। लिहाजा
اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کامل تر ایمان والے مؤمنین میں سے وہ ہیں جو ان میں اخلاق میں دوسروں سے بہتر ہوں، بلکہ قیامت کے دن میزان میں سب سے زیادہ بھاری چیز اچھا اخلاق ہوگی۔ ہر آدمی چاہتا ہے اس کا ترازو کا پلڑا نیکیوں والا جھکے، کب جھکتا ہے پلڑا؟ جب اس میں وزن زیادہ ہو۔ زیادہ وزن والی چیز کون سی ہے؟ اچھا اخلاق، اچھے اخلاق سے لوگوں سے پیش آنا۔ آپ نے فرمایا ما من شیء اثقل فی المیزان من حسن الخلق، کوئی چیز نہیں جو ترازو میں بھاری ہو، وزنی ہو، اچھے اخلاق سے بڑھ کے، اچھے اخلاق سے بڑھ کے۔ اور کوئی دوسری چیز نہیں ہے جو قیامت کے دن نیکیوں کے پرڑے میں وزن کے اعتبار سے زیادہ بھاری ہو۔ کیا جاتا اس میں؟ روزانہ کتنے لوگ ہم سے ملتے ہیں، اچھے اخلاق سے آدمی پیش آئے، کیا نقصان ہے، کیا کمی ہوتی اس میں؟ تو آدمی اچھے اخلاق سے لوگوں سے پیش آئے، اور جہاں وہ خیر لوگوں کو دے سکتا ہے دے، شر سے بچا سکتا ہے بچائے، چاہے قول سے کیوں نہ ہو۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ حدیث کے بارے میں فرماتے ہیں جمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بین تقوی اللہ وحسن الخلق، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تقوی اور اچھے اخلاق کو جمع کیا۔ لأن تقوی اللہ یصلح ما بین العبد وبین ربه، اس لیے کہ تقوی بندے اور اس کے رب کے درمیان معاملے کو صحیح کرتا ہے، بندے اور رب کے معاملے کو، تعلق کو صحیح کرتا ہے۔ وحسن الخلق یصلح ما بینه وبین خلقه، اور اچھا اخلاق بندے اور بندوں کے درمیان کے تعلق کو صحیح کرتا ہے۔ تقویٰ سے کس کے ساتھ تعلق صحیح ہوتا ہے؟ اللہ سے۔ اللہ کے حکم مانیں گے، اللہ سے تعلق صحیح ہوگا، لوگوں سے اچھا سلوک کریں گے، لوگوں سے تعلق صحیح ہوگا۔ تو ایک ایسی حدیث آپ نے بتا دی جس کے اندر اللہ سے بھی ہمارا تعلق صحیح ہو جائے اور بندوں سے بھی ہمارا تعلق صحیح ہو جائے۔ کہتے فتقوا اللہ توجب له محبۃ اللہ، اللہ سے ڈرنا، تقویٰ کا اہتمام کرنا اللہ کی محبت کو واجب کر دیتا ہے، اللہ کی محبت مل کے رہے گی اس کو۔ وحسن الخلق یدعو الی محبتہ، اور اچھا اخلاق لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا کرتا ہے، لوگوں کو اس کی محبت پر آمادہ کرتا ہے۔ تو انسان تقویٰ کے ذریعے اللہ کا محبوب ہوتا ہے، اور اچھے اخلاق کے ذریعے بندوں کا محبوب ہوتا ہے۔ اور کیا چاہیے؟ ایک انسان خالق اور مخلوق دونوں کے نزدیک محبوب ہو گیا، لیکن غرض اس کی کیا ہو؟ اللہ کی رضا۔ الفوائد میں ابن قیم نے بات کہی ہے۔ حدیث نمبر 19، اللہ پر توکل اور عقید قضا و قدر۔ عن ابی العباس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قال كنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال لی یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اذا سألت فاسأل اللہ، واذا استعنت فاستعن باللہ، واعلم ان الامۃ لو اجتمعت علی ان ينفعک بشیء لم ينفعک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک، وان اجتمعوا علی ان یضروک بشیء لم یضروک الا بشیء قد کتبہ اللہ علیک، رفعت الاقلام وجفت الصحف، رواہ الترمذی وقال حدیث حسن صحیح، وفی روایت غیر الترمذی احفظ اللہ تجده امامك، تعرف الى اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، واعلم ان ما اخطأك لم یکن لیصیبک، وما اصابک لم یکن لیخطئک، واعلم ان النصر مع الصبر، وان الفرج مع الكرب، وان مع العسر یسرا۔ بڑی حدیث ہے، یہ عظیم شان حدیث ہے بہت۔ اتنے تھوڑے وقت میں اس کو سمجھانا بخل ہے، لیکن کچھ باتیں اس میں سے سمجھنے کی ہم کوشش کریں گے۔ اس میں سے ہر بات ایک بہت بڑا علم کا باب ہے، تقریباً 8 سے لے کر 10 باتیں اس کے اندر ہیں۔ سب سے پہلی چیز آپ دیکھیے، ابو العباس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان سے روایت فرماتے ہیں، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر سوار تھا، آپ نے کہا اے لڑکے انی اعلمک کلمات،
मैं तुझे कुछ बातें सिखाता हूँ। एहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ुक, अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। एहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तुजाह, अल्लाह की हिफाजत कर, तू उसे अपने सामने पाएगा। इदा सअलत फ़सअलिल्लाह, जब तू मांगे अल्लाह से मांग। वइदा इस्तअनता फ़स्तईन बिल्लाह, जब तुझे मदद की जरूरत हो अल्लाह से मदद तलब कर। वअलम अन्नल उम्मत लव इज्तमअत अला अन यन्फ़अउका बिशै, जान ले कि सारे लोग अगर तुझे कुछ फायदा पहुंचाने के लिए जमा हो जाएं, लम यन्फ़अउका इल्ला बिशैइन क़द कतबहुल्लाहु लक, कुछ भी फायदा नहीं पहुंचा सकते सिवाय उस फायदे के जो अल्लाह ने तेरे लिए लिख दिया है। वह इन इज्तमाउ अला अन यदुर्रुका बिशै, और अगर सब जमा हो जाएं तुझे किसी चीज में नुकसान पहुंचाने के लिए, लम यदुर्रुका इल्ला बिशैइन क़द कतबहुल्लाहु अलैक, वो तुझे कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते सिवाय उसके जो अल्लाह ने तुझ पर लिख दिया है। रुफ़ियातिल अक़लाम, कलम उठा लिए गए। वजफ़तिस सुहफ़, और सहीफे सूख गए। इस हदीस को इमाम तिर्मिदी ने रिवायत किया है। रवाहु तिर्मिदी वकाल हदीसुन हसन सही, और फरमाया कि यह हदीस हसन सही है। और फिर रिवायत गैर तिर्मिदी, और इमाम तिर्मिदी के अलावा दूसरी एक रिवायत में है, मुसनद अहमद और दूसरी किताबों में रिवायत है। एहफ़ज़िल्लाह तजिदहु अमामक, अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह का लिहाज कर। तजिदहु अमामक, तुझे अपने तू से अपने सामने पाएगा। तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा, यअरिफ़ुका फी शिद्दा, आसूदगी के हालात में, अच्छे हालात में अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला को पहचान। यअरिफ़ुका फी शिद्दा, उस शिद्दत के हालात में तुझको पहचानेगा। वअलम अन्नमा अख़्ताका लम यकुल लियुसीबक, अच्छी तरह जान ले कि जो चीज़ तुझसे चूक गई वो तुझे पहुंचने वाली नहीं थी, मिलने वाली नहीं थी। वमा असाबक लम यकुल लियुख्तिअक, और जो तुझे पहुंची है राहत तकलीफ जो मिला है वो तुझसे चूकने वाला नहीं था। वअलम अन्न नसर मा सब्र, अच्छी तरह जान ले कि मदद सब्र के साथ होती है। वह अन्न अल फरज मा अल कर्ब, और कुशादगी तकलीफ के साथ होती है। वह अन्न मा अल उस्र युस्रा, और तंगी के साथ आसानी है, मशक्क़त के साथ आसानी है। इस हदीस में कई बातें हैं। इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ुक, सबसे पहली बात अल्लाह की हिफाजत कर, वो तेरी हिफाजत करेगा। हम अल्लाह की हिफाजत करें? नहीं, अल्लाह की हिफाजत कर अल्लाह के दीन की हिफाजत कर, अल्लाह के अवामिर की हिफाजत कर। अल्लाह ने जो हुक्म दिया है उस हुक्म की हिफाजत कर। जैसे अल्लाह ने फरमाया, हाफिज़ू अला सलावाति वस्सलाति वुस्ता, हिफाजत करो नमाजों की, खुसूसन दरमियानी नमाज। अल्लाह का हुक्म है नमाज पढ़ना, नमाजों की हिफाजत कर, ये मामूरात में से है। या जैसे मनहियात, कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम वयहफ़ज़ू फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम, ऐ नबी आप ईमान वालों से कहिए कि वो अपनी निगाहों को नीचा रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ये उनके लिए ज्यादा पाकिजगी की चीज़ है। तो अपनी शर्मगाहों की, अपनी निगाहों की हिफाजत करना, जिना से, बेहयाई को देखने से हिफाजत करना, अल्लाह के अहकाम की, अवामिर की और नवाही की, अल्लाह के दीन की, अल्लाह की शरीयत की, अल्लाह का लिहाज रखना अल्लाह के हुक्म में। जैसे अल्लाह ने फरमाया, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो अगर तुम ऐसा करोगे, अल्लाह मदद की जरूरत है हमारी, अल्लाह मोहताज है हमारी मदद, नहीं, अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। वऊफू बिअहदी, ऊफ बिअहदिकुम, जो तुमने मुझसे अहद किया है तुम उसे पूरा करो, मैं भी वो अहद पूरा करूंगा जो मैंने तुमसे किया है। तुम ताअत का अहद पूरा करो, मैं तुम्हारी नुसरत का अहद पूरा करूंगा, तुम्हारी हिफाजत का अहद पूरा करूंगा। इस हदीस से मालूम होता है बंदे की हिफाजत अल्लाह के अहकाम की हिफाजत में छुपी हुई है, वो अल्लाह ताला के अजाब से महफूज है उस वक्त तक जब तक वो अल्लाह ताला के दीन की हिफाजत कर रहा है, अल्लाह की शरीयत की हिफाजत कर रहा है। लेकिन अगर वो नहीं करता है तो
तो अल्लाह ताला की अजाब, उसकी पकड़, उसकी नाराजगी के लिए अपने आप को पेश करता है, अब वो महफूज नहीं रहा। इहफज़िल्लाह यहफ़्ज़, अल्लाह की हिफाजत कर, वो तेरी हिफाजत करेगा। इब्नुल मुलक़िन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, माना इहफज़िल्लाह यहफ़्ज़, इहफ़्ज़हु बित्ताअ यहफ़्ज़हु बिर्रिआया, तो अल्लाह का लिहाज रख, अल्लाह की ताअत करके, अल्लाह की फरमाबरदारी से वो अपनी रियायत के जरिए, निगरानी, अपनी सरपरस्ती के जरिए से तेरी हिफाजत करेगा। फ़इदा अतअतहु बिम्तिताली अवामिरिही वज्तिनाबी नवाहीही अहाताका बिमुअक्किबात, जब तू अल्लाह के हुक्म को पूरा करके उसकी मना की हुई चीजों से बच के उसकी फरमाबरदारी करेगा, तो फिर वो अपने फरिश्तों के जरिए तेरी हिफाजत करेगा। अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया, लहु मुअक्किबातुन मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिहि यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह की तरफ से उसके लिए फरिश्ते होते हैं आगे पीछे, और अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। तो अगर तू अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करेगा, अल्लाह ताला तेरी हिफाजत करेगा। मालूम कि हमारी हिफाजत इसमें है कि हम अल्लाह के दीन की हिफाजत करें, उसको ज़ाय होने से बचाएं, उसको अपनी ज़िंदगियों में बर्बाद करने से, अपने घरों में, अपनी दुकानों में, अपनी राहत के अवकात में, अपने तिजारत के अवकात में, अल्लाह के दीन को बर्बाद करने से बचें, उसको महफूज रखें, ज़ाय होने से, बीवी बच्चों में ज़ाय होने से बचाएँ, तो फिर इसमें हमारी हिफाजत है। इहफ़ज़िल्लाह यहफ़्ज़, तो अल्लाह की हिफाजत करो, तेरी हिफाजत करेगा। इहफ़ज़िल्लाह तजिदु तुजाहक, दूसरा जुमला क्या है, अल्लाह की हिफाजत कर, यानी अल्लाह के दीन की हिफाजत कर, अल्लाह के हुक्मों को महफूज रख, ज़ाय मत कर, तू उसे अपने सामने पाएगा। तजिदु तुजाहक, बाद रिवायत में तिजाहक भी है। इब्नुल मुलक़िन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ऐसा क्यों कि सामने पाएगा, दाएं नहीं, बाएं नहीं, पीछे नहीं, ऊपर नहीं, ऐसा क्यों, सामने क्यों? कहते हैं, अन्नल इंसान सायरुन व मुसाफिरुन इलल आखिरा, इंसान मुस्तकिल एक सफर में है, चला जा रहा है, आखिरत की तरफ जा रहा है। व अन्न इला रब्बिकल मुंतहा, इंसान सफर में मुस्तकिल है, और वल मुसाफिरु इन्नमा यतलुबु अमामहु ला गैर, और मुसाफिर जो भी चाहता है वो अपने सामने चाहता है, उसके अलावा कहीं नहीं, उसको सामने बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है, यहां तक कि मंजिल तक पहुंचे। फलमाना तजिदु हैथुमा तवज्जहता व यममता व कसदता दीनन व दुनिया, कि जहां भी तेरा कसद हो, जहां भी तू हो, जहां भी तेरे तवज्जुहात हो, अल्लाह ताला को, यानी अल्लाह की हिफाजत, उसकी नुसरत को तू अपने साथ पाएगा, अल्लाह की मदद तेरे सामने होगी, अगर तू अल्लाह के दीन की हिफाजत करेगा, अल्लाह की नुसरत को, अल्लाह की हिफाजत को, अल्लाह की मदद को तू अपने सामने पाएगा। तो यहां पर कहा कि अल्लाह की हिफाजत कर, तू उसे अपने सामने पाएगा। इदा सअलता फसअलिल्लाह व इदा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, जब तू कुछ मांगे अल्लाह से मांग, जब मदद चाहे अल्लाह से मदद चाह, दोनों में कदरे फर्क है। पूरा कुछ चाहिए तेरे बस की बात नहीं, ऐ अल्लाह जन्नत दे, ऐ अल्लाह मगफिरत कर, ऐ अल्लाह रिस्क में बरकत दे, रिस्क में बरकत आपके हाथ में है, ऐ अल्लाह औलाद दे, ऐ अल्लाह फलां चीज दे, तो इंसान बीमार हूं शिफा दे, सारे डॉक्टर ट्राई किया कुछ भी नहीं हो रहा है, अब तू ही शिफा दे, समंदर में है कश्ती डूब रही है, ऐ अल्लाह बचा, कोई नहीं है बचाने वाला, सवाल कुल चीज आदमी अल्लाह से, कोई चीज अल्लाह से मांगे, किससे मांगे, अल्लाह से। लेकिन कभी ऐसा होता है कि इंसान भी कुछ करता है, उसमें कमी होती है, उसको मदद की जरूरत होती है, इंसान की कोशिश भी होती है, उस कोशिश में कमी होती है, नताज दिखाई नहीं देते उस कोशिश से, तो उसमें मदद की जरूरत होती है, किसकी मदद चाहिए, अल्लाह की। इदा सअलता फसअलिल्लाह व इदा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, जब तू सवाल करे अल्लाह से मांग, और जब तुझे मदद की जरूरत हो कि मैं कोशिश कर रहा हूं लेकिन अल्लाह तेरी मदद की जरूरत है, अपनी ताकत पर तो मैं कर रहा हूं लेकिन तेरी मदद भी चाहिए,
तो ए अल्लाह मेरी मदद कर। वह इदस्तान तपस्ताइन बिल्ला, जब तुझे मदद की जरूरत हो, मदद चाहे, अल्लाह से मदद मांग। अल्लाह फरमाता है वस अल्लाह मिन फजलिही, अल्लाह का फजल उससे मांगो, अल्लाह का फजल उससे मांगो। अल्लाह के पास है, अल्लाह जिसको चाहे अता करे। अल्लाह का फजल अल्लाह ताला जिसको चाहता है अता करता है। या जैसे कहा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से इस्तेआनत करते हैं, दीन में दुनिया में इबादत करते हैं। और इस इबादत में अगरचे हम इबादत कर रहे हैं, हमारा फ़ैल है, लेकिन इस इबादत में हम अपने पर एतमाद नहीं करते हैं। हम तुझसे मदद चाहते हैं कि अल्लाह तू इस इबादत में भी हमारी मदद कर। हम तेरी इबादत करते हैं लेकिन इस इबादत में भी हम तेरी मदद के मोहताज हैं, तू अगर हमारी मदद न करें तो हम इबादत भी नहीं कर सकते। इसीलिए मुआज़ ने जबल को क्या दुआ सिखाई, اللهم اعني, इसके साथ जोड़ के देखिए اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, अल्लाह मेरी मदद कर, على ذكرك तुझको याद करने में, तेरे जिक्र पर मेरी मदद कर कि मैं तुझे याद करूं, وشكرك तेरी नेमतों पर तेरा शुक्र करो, وحسن عبادتك और तेरी इबादतों को बेहतरीन तौर पर मैं करूं, अहसन तरीक पर तेरी इबादत में करूं, इसमें तू मेरी मदद कर। बालमा की इबादत में भी बंदा जो कि मकसूद हयात है उसमें भी बंदा अल्लाह ताला की इआनत का मोहताज। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी इबादत करते हैं लेकिन इस इबादत में भी तेरी मदद के मोहताज हैं। बाकी जुरियात तो है ही है, उसमें मोहताज तो है, लेकिन इस इबादत में जो कि हमारा फ़ैल है इसमें भी हम तेरी मदद के मोहताज। इदा सअलत फसअलिल्लाह وإذا استعنت فاستعن بالله وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. اچھی طرح جان لے کہ سارے لوگ مل کر اگر تجھے کوئی نفع پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے سوائے اس نفع کے جو اللہ نے تیری تقدیر میں لکھ دیا ہے. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ, اور اگر سب مل کے بھی تجھ کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہیں, ضرر پہنچانا چاہیں, نہیں پہنچا سکتے سوائے اس نقصان کے, ضرر کے, تکلیف کے جو اللہ تعالیٰ نے تجھ پر لکھ دیا ہے, تیری تقدیر میں لکھ دیا ہے. رفعت الاقلام وجفت الصحف, قلم اٹھا لیے گئے اور صحیفہ جس پر لکھا جاتا ہے تقدیر کا نوشتہ, جو بھی تقدیر جس میں لکھی جاتی ہے سیاہی اس کی سوکھ گئی, اس کی سیاہی سوکھ گئی. اس میں بتایا گیا ہے کہ مومن کو لوگوں سے طمع یا لوگوں کا خوف نہیں رکھنا چاہیے. کیا ہو جائے گا معلوم نہیں, فلاں قانون پاس ہو گیا تو ٹھیک ہے, اس کی ایک حد ہے فکر کرنے کی, اندیشے کی, کوشش کی, احتیاط کی, سب, لیکن اس کو رب نہ بنا لے. کسی بادشاہ کو, کسی حاکم کو آدمی رب نہ بنا لے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے رات و رات نکلنے کا حکم دیا, فرعون پیچھے سے آ گیا پکڑنے کے لیے. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, جب دونوں بھی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پوری قوم اور فرعون کا لشکر دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے ہیں, آمنے سامنے بالکل ایک دوسرے کی نگاہ کی حدود میں آ گئے. فلما ترى الجمعان, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کا پکڑے گئے. انا لمدرکون, ہم تو پکڑے گئے. قال کلا, کہا نہیں, ان معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے, مجھ کو رہنمائی دے گا, میرا رب میرے ساتھ ہے. اتنا حال ہے, دکھائی دے رہا فرعون ایسا ڈینجر ہے, فرعون کتنا خطرناک ہے, بچوں کو قتل کرنے والا, کتنا یعنی سخت دن ہوگا جو بچوں کو قتل کرنے سے پیچھے نہیں ہٹا, ہم کو کیا چھوڑے گا وہ, اور سامنے کیا ہے دریا, پیچھے کون, فرعون صاحب
पकड़ने के लिए आ गया पूरी फौज के साथ, हथियार के साथ और सब एकदम तैयार। और भागने वाला जब पकड़ा जाता है तो गुस्सा उस पर ज्यादा आता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? नहीं, काम पकड़े गए ना, देखो काम का चुप निकले हम लोग यहां से, अच्छा बैठे हुए थे वहां पे, अब तो पकड़े गए, अब गए काम से हम लोग। कहा कल्ला इन्ना मई रब्बी सहदीन, मेरा रब मेरे साथ है, मुझे राह सुझाएगा। ये यकीन इंसान का होना चाहिए। दिखाई दे कि सारी हलाकत के असबाब चारों तरफ से जमा है, अन्ना नास कद जमऊ लकुम फखशऊ, सहाबा से भी लोगों ने क्या कहा, सारे कबीले जमा हो रहे तुम्हारे लिए, देखो सोच लो, डरो, थोड़ा फिक्र करो इस बारे में, टेंशन लो। उन्होंने क्या कहा? नहीं, हसबुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह हमारे लिए काफी है, वो हमारा बेहतर कारसाज है। अल्लाह ताला लम्हात में वो करता है जो सदियों में लोग नहीं कर सकते हैं। इतनी बड़ी फौज के साथ अल्लाह ने फिरौन को पार होने दिया एक हद तक, रास्ता वही चला जो मूसा अलैहि सलाम का है, लेकिन मूसा अलैहि सलाम पार हो गया, फिरौन गर्क हो गया, वो खुद चल के गया डूबने के लिए। कितना अकलमंद है, खुद चल के अपनी हलाकत में वो गया, जबरदस्ती फरिश्ते आके घसीट रहे उसको, चलो पानी में डूबने के लिए, नहीं मैं जा रहा हूं। तो बाज़ औक़ात एक जालिम इकदाम करता है, आगे बढ़ता है ये समझते हुए कि मैं जो चाहता हूं कर रहा हूं, मैं कामयाबी की तरफ जा रहा हूं, मैं गलबे की तरफ जा रहा हूं, लेकिन वो न सिर्फ गलबा बल्कि मगलूबियत भी नहीं बल्कि हलाकत की तरफ जा रहा होता है, हमको नहीं मालूम। लिहाजा एहतियाती तदाबीर अपनी जगह, लेकिन इतना पैनिक नहीं होना चाहिए हालात में कि आदमी एकदम घबरा जाए और मुसीबतों को अपना रब बना ले कि अब तो कोई बचाने वाला ही नहीं। यही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज पर कादिर है। तो कहा कि सब मिलके अगर तुझको नुकसान पहुंचाने पर आ जाएं, नहीं पहुंचा सकते, तकदीर के बाहर तो नहीं पहुंचाएंगे ना, और अगर अल्लाह ही चाहता है तकलीफ हो तो फिर कौन क्या कर सकता है भाई। अगर अल्लाह ताला ही ने मौत लिखी है किसी की, अल्लाह ही ने एक्सीडेंट लिखा है, अल्लाह ही ने कुछ बीमारी लिखी है, सारे डॉक्टर मिलके भी कुछ कर सकते नहीं। तो आदमी की निगाह अल्लाह की तरफ होना चाहिए, मखलूक की तरफ नहीं। और अल्लाह बचाना अगर चाहे तो सब अगर हलाक करने के लिए तैयार हैं, कुछ नहीं कर सकते। ये एतमाद हमारे दिलों में रहो, सारी कोशिशों के बावजूद भी सारे खतरात और अंदेशे और मसाइल अपनी जगह है, आंख बंद करके भी नहीं चल सकता मोमिन, लेकिन ये कि घबराए नहीं ऐसा कि अल्लाह को भूल जाए, मसाइल के सामने आदमी ऐसा घबरा ना जाए कि मसाइल के हल करने वाले को भूल जाए। जैसा मूसा अलैहिस्सलाम की कौम घबरा गई, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम घबराए नहीं बल्कि क्या है, मेरा रब मेरे साथ है। तो किसी के साथ कोई भी हो, हमारे साथ कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन है, तो हमको घबराने की बात नहीं है। लेकिन हम अल्लाह के साथ हैं क्या? हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारे साथ हो, तो हम अल्लाह के साथ हैं, अल्लाह के दीन पर हम हैं, अल्लाह की रिदा और हमारी रिदा में मुआफ़त है, हम अल्लाह के दीन पर राजी हैं, हम अल्लाह की शरीयत पर राजी हैं, अल्लाह के अहकाम पर हम राजी हैं। हम अगर अल्लाह के हैं तो अल्लाह हमारा होगा। तो ये भी चीज सोचने की है। तो इस हदीस में बताया गया है कि तकदीर में जो अल्लाह ने किसी की लिखा है उसके बरखिलाफ कोई कुछ नहीं कर सकता। ये चीज इंसान को बेअमल नहीं बनाती है, ये चीज इंसान को हौसला वाला बनाती है, हौसला मंदी उसको देती है, वो हिम्मत रखता है कुछ नहीं होगा, जो अल्लाह चाहेगा वही होगा, खलास, अल्लाह जो चाहेगा वही होगा, और अल्लाह कभी जुल्म नहीं करता है। और अल्लाह के हाथ में जब सब कुछ है, वो अन्नल अम्र बियदिल्लाह, जब सारे मामलात अल्लाह के हाथ में है तो हम अल्लाह से मांगेंगे। तो एक आदमी को इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लो अन्न इब्न आदम हरब मिन रिज़्क़िह कमा यहरब मिन अल-मौत لأدركه رزقه كما يدركه الموت। अगर एक आदमी, आदम का बेटा, अपने रिस्क से ऐसा भागे जैसे मौत से भागता है, अपने ही रिस्क से बचने की कोशिश करे, रिस्क से भागे, खुद फरार इख्तियार करे,
जैसे मौत से फरार अख्तियार करता है, तो लअदरकहु रिज़्क़ुहु कमा युद्रिकुल मौत, उसका रिस्क उसको पाके रहेगा जैसे मौत पाके रहे। जैसे मौत से फरार नहीं वैसे रिस्क से भी फरार नहीं, क्योंकि मौत भी तकदीर में है और रिस्क भी, बिकद्री अजली व अमली व शकीयुन औ सईद, सारा तकदीर में उसके अल्लाह ने लिखा है। तो अल्लाह ने जो देना है वो अल्लाह देकर रहेगा। इस हदीस को इमाम अबू नुईम ने, हाफिज अबू नुईम ने हिल्यतुल औलिया में जिक्र किया और यह हदीस हसन है। तकदीर के मानने में दो मरतबे हैं, एक इल्म और किताबत, दो मशीयत और तखलीक। अल्लाह ताला सब कुछ जानता है और उसने उसको लिख दिया है, चीजों के होने से पहले सारी चीजों को जानता है, कोई चीज अल्लाह से छुपी नहीं, और जो कुछ अल्लाह जानता है उसने लिख दिया है एक किताब में, लौह महफूज में। और दूसरा मरतबा है मशीयत व तखलीक, अल्लाह जो चाहता है वही होता है, वही चीज वजूद में आती है, वही वाकया वजूद में आता है, वही मखलूक वजूद में आती है। अल्लाह चाहता है होता है, नहीं चाहता नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि अल्लाह न चाहे और हो जाए, और ऐसा नहीं होता कि अल्लाह चाहे और ना हो। अल्लाह आजिज नहीं है, अल्लाह कादिर है, अल्लाह के मुकाबले में सब आजिज है, अल्लाह जो चाहे करता है, और अल्लाह गालिब है सब पर, वल्लाहु गालिबुन अला अम्री, अल्लाह अपने अपने अमर पर गालिब है। कायनात में अल्लाह ही का हुक्म नाफिज होता है, लिहाजा अल्लाह को कोई आजिज नहीं कर सकता है। इस बात को मानना कि अल्लाह ही की मशीयत कायनात में चलती है, सारे उमूर में अल्लाह ही जो चाहता है होता है, और अल्लाह ताला जो चाहता है पैदा करता है, खालिक अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह के हुक्म से चीजें वजूद में आती हैं, अल्लाह की मशीयत के तहत चीजें वजूद में आती हैं, ये मानना तकदीर है। इल्म, किताबत, मशीयत, और मशीयत का मतलब चाहना, और चार तखलीक पैदा करना, अल्लाह को मालूम है उसने लिख दिया है, वो जो चाहता है पैदा करता है, अल्लाह को सब मालूम है, जो भी मालूम है लिख दिया और जो चाहता है पैदा करता है। तो ये चार चीजें जो हैं ये तकदीर के मरातिब में से हैं। फिर क्या है हदीस का जुमला, तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यारिफ कफी शिद्दा, इंसान की फितरत में क्या है, मुसीबत आती है तो अल्लाह याद आता है, और जब रात के दिन आते हैं तो अल्लाह भूल जाता है, अच्छे दिन जब आते हैं तो अल्लाह को भूल जाता है, लेकिन बुरी हालत होती है, परेशानी, बीमारी, फ़क्र फ़ाका, मुसीबत, मज़लूमियत, तब अल्लाह याद आता है, और इंसान की फितरत में है। लेकिन इंसान को इससे ऊंचा उठने के लिए कहा गया है कि वो हर हाल में अल्लाह ताला को याद रखने वाला बने, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला बने। फ़इदा फ़रग़्त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब, रब की तरफ राग़िब होने वाला बने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मुसीबत में भी और मुसीबत में सब्र के साथ अल्लाह की तरफ रागिब हो, और राहत में शुक्र के साथ अल्लाह की तरफ रागिब हो, हर हाल में अल्लाह की तरफ मुतवज्जा। तो तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यअरिफुका फी शिद्दा, तो अल्लाह को पहचान रखा के हालात में, कुशादगी, राहत, खुशी के हालात में। यअरिफुका फी शिद्दा, वो तुझे पहचानेगा शिद्दत के हालात में, ये बतौर जजा है। वरना उलमा ने कहा है कि मारिफत अल्लाह की सिफात में से नहीं है, क्योंकि मारिफत से पहले अदम यानी जहल होता है, लेकिन इल्म से पहले जहल जरूरी नहीं, लेकिन मारिफत से पहले ला इल्मी होती है। लेकिन यहां बतौर जजा जिक्र किया जा रहा है कि तू पहचान अल्लाह को, अल्लाह भी तुझको पहचानेगा, कि तेरे साथ मामला वही करेगा अल्लाह ताला कि तेरे मसाइल को हल करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सर्रहु अन यस्तजीब अल्लाह, मन सर्रहु अन यस्तजीब अल्लाह लहु इंद अश्शदाइद वल कुरब, जो पसंद करता है इस बात को कि अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करे शिद्दत के हालात में, तकलीफ के हालात में, मुसीबत के हालात में, फलयुक्थिर दुआ फिर रखा, उसे चाहिए कि वो कुशादगी के हालात में भी अल्लाह ताला से दुआ करता रहे। सब कुछ है, मांगने की क्या जरूरत है,
अल्लाह माफ कर दे, बीमारी आई, फिर परेशानी आई, फिर मांग रहा अल्लाह से। जो चाहता है कि उसकी दुआ तकलीफ के हालात में कबूल हो, उसे चाहिए कि राहत के हालात में भी अल्लाह से दुआ करता रहे, क्योंकि तू राहत के हालात में भी अल्लाह का मोहताज है, ये मत समझ के आप मोहताज नहीं रहा। मुसीबत में ही तुझको अल्लाह की जरूरत है, राहत में नहीं। अल्लाह ताला कब हालात को पलट दे कोई नहीं कह सकता, अल्लाह जो चाहता है करता है। तो इसके लिए हर हाल में अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। जो राहत में दुआ करेगा उसकी दुआ ज्यादा मकबूल होगी मुसीबत में। फिर कहा वालम अन्नमा अख्ता कलम यकुल युसीबक, जान ले कि जो चीज तुझसे चूक गई वो तुझको पहुंचने वाली नहीं थी। वमा असाबक लम यकुल युख्तिक, ये उसी बात की दूसरे अल्फाज में गोया के तकरार है कि जो अल्लाह ने लिखा है सब मिलके भी उसको बदल नहीं सकते। राहत लिखी है, हिफाजत लिखी है, तो सब मिलके तुझको नुकसान नहीं पहुंचा सकते। और अगर अल्लाह ताला न चाहे, अल्लाह ने तुझको तकलीफ में डालना ही लिखा है, तो फिर सब चाह के भी तुझको तकलीफ से बचा सकते हैं नहीं। तो जो तकलीफ तुझको पहुंची है या राहत तुझको पहुंची है वो चूकने वाली नहीं थी, और जो चीज तुझको नहीं पहुंची है तुझको मिलने वाली नहीं थी। जो चीज तुझसे जिससे तू महरूम हो गया वो मिलने वाली नहीं थी तुझको। इसमें बताया गया कि इंसान खामखा वाकयात के होने के बाद अफसोस न करता रहे, काश के मैं ऐसा करता, काश के मैं ऐसा करता। क्यों? इसलिए कि आपने फरमाया कि लौ लअन्न लौ तफ्तहु अमल शैतान, ये अगर मगर शैतान के अमल का रास्ता खोलता है। अगर मैं ऐसा करता तो ऐसा होता, काश कि मैं ऐसा करता तो ऐसा नहीं होता। तो ये इंसान के दिल में गोया के ये बात पैदा करता है कि तू अल्लाह की तकदीर को टाल सकता था। शैतान की तरफ ले जा रहा है कि रब्बुल आलमीन की बजाय वो असबाब की तरफ मुतवज्जे हो जाए। तो कहा कि जो चीज तुझको पहुंच तुझसे चूक गई वो तुझको पहुंचने वाली नहीं थी, जो पहुंची वो चूकने वाली नहीं थी। तो आदमी आगे बढ़े जिंदगी में, नए कि उसी में अटक के रह जाए। दुनिया में कोई एक्सीडेंट हो गया, काश के मैं ये रास्ते से नहीं जाता, वो रास्ते से जाता तो बच जाता, हो गया नहीं। उसको रिवाइंड करके वापस से आप सेहतमंद होने वाले नहीं, एक्सीडेंट हो गया। काश के मैं थोड़े वक्त पहले ही शुगर के बारे में फिक्रमंद हो जाता, काश के मैं पहले ही ऐसा करता, काश के मैंने यूं नहीं किया होता, काश कि मैं जल्दी दवाखाने ले जाता वाली साहब को। आदमी बाद औकात काश में लगा रहता है। ये याद रखिए, जो हो गया वो होने वाला था, ये नहीं कि आदमी अफसोस करता रहे। इससे माजी तब्दील नहीं होता है, मुस्तकबिल खराब होता है, हाल खराब होता है। उसको माजी में छोड़ दे, आगे बढ़। वलाकिन कुल कदर अल्लाह व मा शाअ फअल, बल्कि यूं कहे अल्लाह की तकदीर है, जो अल्लाह ने चाहा किया, जो अल्लाह ने चाहा किया। तो ये इंसान इस तरह का अकीदा रखे कि अल्लाह जो चाहता है करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लो सहाबी से रिवायत है मौकूफन लेकिन फी हुक्म मरफू है, इसलिए कि एक सहाबी ने कहा कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी सुना है इसको। लो अन अल्लाह अज़ब अहल समावातिही व अहल अर्दिही लअज़बहुम व हुवा गैरु ज़ालिमिन लहुम, अगर अल्लाह ताला सारे आसमान और जमीन वालों को अजाब दे तो वो जालिम नहीं होगा। अल्लाह अगर अजाब देगा तो अल्लाह का फैसला अदल वाला ही होगा। वलौ रहिमहुम लकानत रहमतुहु लहुम खैरुम मिन अमालिहिम, और अगर अल्लाह ताला उन पर रहम करें तो उसकी रहमत हमेशा उनके आमाल से बेहतर ही होगी, उसकी रहमत आमाल से बेहतर ही होगी। ولو انفقت مثل احد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر, اور اگر تو زمین بھر کے سونا بھی اللہ کی راہ میں صدقہ دے دے, خرچ کر دے, اللہ قبول نہیں کرے گا جب تک کہ تو تقدیر پر ایمان نہ لائے۔ فتعلم ان ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطاك لم يكن ليصيبك, اور اس چیز کو اگر جان نہ لے, اس کو اچھے سے جان, کیا कि जो चीज तुझको पहुंची चूकने वाली नहीं थी और जो चूक गई वो पहुंचने वाली नहीं थी। वलौ मुत अला गैर हादा लदखलत النار, अगर इस अकीदे के अलावा किसी और अकीदे पर तो मरे, जहन्नम में चला जाएगा।
इसको मुस्नद अहमद में इमाम अहमद ने, अबू दाऊद, इब्न माजा, इब्न हिब्बान, तबरानी सब ने रिवायत किया है और यह हदीस सही है। फिर क्या कहा, वालम अन्न नसर मा सब्र व अन्न अल फरज मा अल करम, जान ले कि अल्लाह की मदद सब्र के साथ है और कुशादगी तकलीफ के साथ है। अल्लाह ताला फरमाता है, वस्बिरु इन अल्लाह मा साबिरीन, सब्र करो इसलिए कि अल्लाह की मदद अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। वस्बिरु, सब्र कहते हैं जमने को, अल्लाह के हुक्म पे जमना, अल्लाह की भी की मना की हुई चीजों से बचने में जमना और अल्लाह की डाली हुई तकलीफों पर सब्र करना, ये तीन किस्म के सब्र है। जो हुक्म दिया उस पर टिके रहना, जिससे मना किया उससे रुके रहना, याद रह गए, जो हुक्म दिया उस पर जमे रहना, जिससे मना किया उससे रुके रहना, बचते रहना, और जो तकलीफ अल्लाह ताला डाले उस पर अल्लाह की शिकायत नहीं करना, अल्लाह से राजी रहना, इन तीन चीजों का नाम सब्र है, इन तीन चीजों का नाम सब्र है। तो अल्लाह ताला किसके साथ है, सब्र करने वालों, शिकायत करने वालों के साथ नहीं, या अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने वाले या अल्लाह की नाफरमानियों का इर्तिकाब करने वाले, अल्लाह की मैयत से महरूम हो जाता है इंसान। ये मैयत खास सा है जो अपने सालीन को अल्लाह ताला अता करता है। और कहा कि वह अन्न मा उस्र युस्रन, के उस्र के साथ युस्र है, तंगी के साथ आसानी। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता, फइन्न मा उस्र युस्रन, इन्न मा उस्र युस्रा, इसलिए कि यकीनन हर तंगी के साथ आसानी है, यकीनन हर तंगी के साथ आसानी है। तो उस्र कहते हैं तंगी को और युस्र कहते हैं आसानी को। इमाम तबरी ने, इब्न जरीर तबरी ने सही सनद से रिवायत किया है, मुजाहिद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, इन्न मा उस्र युस्रा قال يتبع اليسر العسر, يتبع العسر يسر العسر, कहते हैं कि तंगी के पीछे आसानी आती है। तंगी पर आदमी सब्र कर ले, परेशानी पर आदमी सब्र कर ले, जैसे रात के बाद दिन आता है वैसी तकलीफ के बाद राहत आती है। अगर आदमी बर्दाश्त कर ले, सब्र कर ले और अल्लाह से दुआ करें हालात के बदलने की, अल्लाह ताला उसके लिए हालात को बदल देता है। तो ये मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, सयजअलुल्लाहु बाद उस्रिन युस्रा, अन करीब अल्लाह ताला इस तंगी के बाद आसानी कर देगा, इस तंगी के बाद, बाद उस्रिन युस्रा, तो बाद अल्लाह ने कहा है, तो तंगी के बाद अल्लाह ताला आसानी पैदा कर देगा। उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने अबू उबैदा इब्न जराह रजी अल्लाह तआला को खत लिखा था, उसमें कहा, अम्मा बाद, फइन्नहु महमा यंजिल यंजिल बिअब्द मुमिनिन मिन मुंजिल शिद्दत, कितनी भी बड़ी से बड़ी तकलीफ तंगी शिद्दत किसी मोमिन पर नाजिल हो, यजअलिल्लाहु बादहु फरजन, अल्लाह ताला उसके बाद कुशादगी जरूर पैदा करता है, वइन्नहु लन यगलिब उस्रुन युस्रैन, अका देखो कि एक तंगी दो आसानियों पर गालिब नहीं आ सकती, एक तंगी दो आसानियों पर, एक मुश्किल दो आसानियों पर गालिब नहीं आ सकती, क्योंकि अल्लाह ने क्या फरमाया, फइन्ना मा अलउसरी युसरन, इन्ना मा अलउसरी युसरन। उलमा ने कहा अलउसर जो है दोनों जगह एक ही है, क्योंकि अल के साथ वो आ रहा है और युसर जो है ना किरा है, इसलिए वो दो माने जाएंगे। ये भी एक तफसीर उलमा की, उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला के कौल से भी यही बात मालूम होती है, कहा कि इन्नहु लयगलिब उसरन युसरैन, कि अल्लाह ताला अगर एक तंगी और तकलीफ का दरवाजा खोलता है तो उसी के साथ साथ अल्लाह ताला दो आसानी के दरवाजे खोलता है। मक्का में तंगी हो गई तो उससे बेहतर हालात कहां पैदा हुए, मदीना में, वहां इस्लामी हुकूमत कायम हो गई पूरी, यहां तो दावत के लिए मुश्किल थी, वहां पर तो शरीयत के लिए सारे रास्ते खुल गए, गलबा इस्लाम का हो गया, वही बुनियाद बनी। यूसुफ अलैहिस्सलाम बाप से महरूम हुए, कुएं में डाले गए, फिर उसके बाद अजीज मिस्र के पास गए बिके, फिर उसके बाद तोहमत लगी जेल में गए, फिर क्या हुआ, ख्वाब दिखा बादशाह को, और उसके बाद ऐसी पोजीशन पे पहुंच गए
तकलीफ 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 और इज्जत। قال جعلني على خزائن الارض, डायरेक्ट इस पोजीशन में हो गए कि मुझे खजानों पर जिम्मेदार बनाओ। तो ऐसा अल्लाह ताला बाज़ औक़ात एक तकलीफ के बाद आसानी रखता है, बल्कि बाज़ औक़ात तकलीफें मुसीबतें नाकामियां परेशानियां ही सीढ़ी बन जाती हैं किसी कामयाबी का। आदमी को अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए, कभी बुरे हालात ही खैर का जरिया बन जाते हैं, अल्लाह ताला जो चाहता है करता है। तो ये बातें याद रखें, और यह हदीस नंबर 19 है जो हमने ख़त्म की। इंशाल्लाह मज़ीद बातें किसी और दर्स में हम देखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हमारे इस बैठने को कबूल फरमाएं, और जो कुछ हमने इसमें कहा सुना सीखा इस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। अकूलु हादा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम। الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات, الحمد لله اللہ کے فضل و کرم سے جو 15 دن پہلے دینی مجلس کی شروعات کی گئی ہے آج اختتام کو پہنچی ہے۔ ان 15 دنوں میں آپ نے بہت ساری باتیں سیکھی, ہم نے سیکھی ہیں, سلف کا منہج کیا ہے, طریقہ کیا ہے, یہ سب آپ نے پڑھا اور سنا, اور اس راستے پر چلنے کے اصول اور ضابطے کیا ہیں, اربعین نووی کے ذریعے سے آپ نے ساری باتیں معلوم کی ہیں۔ راستہ پر چلنا بہت اہم ہے, لیکن اس راستے پر چلنے کے جو اصول اور ضابطے ہیں ان کا بھی خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آدمی ان اصول و ضوابط کا خیال نہیں رکھتا ہے تو اس راستے پر چلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ وہ راستے پر جو ہے لیکن منزل تک نہیں پہنچ پائے گا۔ ایک آدمی مدینہ جاتا ہے اور مدینہ ہی کے راستے پر چل رہا ہے, لیکن جو راستے پر ہائی وے کے جو اصول اور ضابطے ہیں اگر ان کا خیال نہیں رکھتا ہے تو مدینہ تک پہنچنا اس کے لیے مشکل بھی ہو سکتا ہے۔ 200 کی اسپیڈ میں چل رہا ہے, کبھی دائیں تو کبھی بائیں تو کبھی کچھ, کبھی بغیر انڈیکیٹر کے جدھر چاہتا ادھر چلتا ہے تو ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے اس کا۔ اس لیے جو راستہ ہے اس راستے پر چلنے کے اصول اور ضابطے ہیں, ان اصول اور ضابطے کو جو انسان اپناتا ہے وہی کامیاب انسان ہے۔ لا الہ الا کلمہ جنت کی چابی ہے, لیکن اس چابی کے اندر دندان بھی ہوتے ہیں, کوئی چابی بغیر دندان کی نہیں ہوتی ہے۔ تو جو کچھ ہم نے سنا ہے اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, کیونکہ اصل یہی ہے میرے بھائیوں۔ آپ پورا قرآن یاد کر لیں, پوری کتب سطح آپ کے یاد ہو جائے, پوری حدیث کی ساری کتابیں آپ یاد کر لیں, ساری حدیثیں یاد کر لیں, اور آپ اس پر عمل نہ کریں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اصل عمل ہے میرے بھائیوں, انسان کے ساتھ اس کا عمل جاتا ہے, عقیدہ ایمان اس کا عمل جاتا ہے۔ تو ہم نے جو کچھ سنا ہے ہماری یہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ سب نے کہا کہ ماشاءاللہ شیخ کا درس بہت اچھا رہتا ہے کہ نہیں ہے؟ درس اچھا تو رہتا ہے, لیکن اس کے بعد کیا ہے, کیا اس کے اوپر عمل کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ یہ سن کر کے چلے گئے بس, 15 دن شیخ نے آپ کو دیا, اپنا قیمتی وقت نکالا, قرآن حدیث کی باتیں بتائی, سلف صالحین کا منہج اور طریقہ بتایا, سب کچھ بتایا, بہت اچھا تھا شیخ کا درس, لیکن کوئی تبدیلی ہمارے اندر نہ آئے تو کیا فائدہ ہوا؟ گویا کہ ہم نے وقت کو برباد کر دیا, گویا کہ کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو یہ ساری مجلسیں جو سجائی جاتی ہیں, جو علماء کو یہاں بلایا جاتا ہے, جو درس ہوتے ہیں, اس کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ ہم کچھ اپنی اصلاح کریں, اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں۔ پہلے کا جو ہمارا معاملہ تھا اس کے برعکس ہونا چاہیے۔ جو کچھ ہم نے سنا اس پر عمل کریں گے ساری چیزیں محفوظ بھی رہیں گی, اگر عمل نہیں کریں گے ساری چیزیں ضائع و برباد ہو جائیں گی۔ تو ہم اس دورے کے اختتام پر ہمارے شیخ محترم کا جو ملک سعودی عرب کا دعوتی دورہ ہوا پورے ایک مہینے کا, جس میں انہوں نے ہمیں 15 دن دیے, ہم شیخ محترم کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور ان کی صحت میں, ان کے علم میں, عمر میں, عمل میں برکت کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اور یہ کتاب جو انہوں نے شیخ نے شروع کی ہے 19 حدیثیں ہوئی ہیں, انشاءاللہ شعبان کے مہینے میں پوری قوی امید ہے, اور انشاءاللہ العزیز کے شیخ ہمیں موقع دیں گے, اور پھر انشاءاللہ جو باقی حدیثیں ہیں ان باقی حدیثوں کی شرح آپ کے سامنے شیخ کریں گے, کیونکہ 40 سے 42 حدیثیں ہیں۔ ابھی ہم نے صرف آدھا راستہ طے کیا ہے, آدھی سے زیادہ حدیثیں تقریباً ابھی ہماری باقی ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلے دورہ میں شیخ ہمیں ان حدیثوں کی شرح آپ کے سامنے, ہمارے سامنے کریں گے۔ شیخ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, اپنے سارے متعاونین کا جنہوں نے کسی بھی طرح کا تعاون کیا اس پروگرام کے لیے, دورے کے لیے, یا جو دروس ہمارے ہوئے, کسی بھی طرح کا تعاون کیا ہے, ہم ان کے علم میں, عمل میں, عمر میں, اولاد میں, سب میں برکت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے۔
اللہ تعالیٰ انہیں نیکیوں پر قائم رکھے, اللہ ان کے لویال کے خاص فرمائے. سب کے لیے ہماری دعائیں ہیں, آپ تمام حضرات کے لیے کہ ہمارے جو سامعین ہیں آپ نے وقت نکالا, جو ہمارے سامعات ہیں خواتین ہیں انہوں نے بھی وقت نکالا اور الحمدللہ اس پروگرام کے اندر انہوں نے شرکت کی. تو اللہ تعالیٰ سب کی شرکت کو, سب کی حاضری کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ اس مجلس میں بیٹھنے کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. انہی چند اختتامی کلمات کے بعد, بار بار آپ لوگوں کا شکر ادا کرنے کے بعد مجلس کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے, اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آگے کے تمام پروگراموں میں ہی آپ لوگ شرکت کرتے رہیں گے. الحمدللہ ہر ہفتے کو یہاں پر کتاب التوحید یعنی کتاب الایمان کا درس ہوتا ہے عشاء کی نماز کے بعد, اس میں بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے خواتین سے کہ شرکت فرمائیں. اس طریقے سے ہر اتوار اور پیر کو عشاء کے بعد قرآن فہمی کلاس ہوتی ہے, اس میں بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ شرکت فرمائیں. ہر مہینے میں عربی کا تیسرا مہینہ یہاں پر ماہانہ پروگرام ہوتا ہے, درس ہوتا ہے, اللہ یہ کہ اس مہینے میں کوئی دورہ علمیہ ہو, ورنہ ہر مہینے کے عربی کے لحاظ سے تیسرے جمعہ کو عصر کی نماز کے بعد یہاں پر ماہانہ خطاب ہوتا ہے, اس میں بھی آپ لوگوں سے شرکت کی درخواست کی جا رہی ہے. الحمدللہ ہمارے یہاں بچوں کا اور بچیوں کا بہترین نظم و ضبط ہے, ہمارے ماشاءاللہ بڑے علماء اور اس طریقے سے ہمارے متعلمین کتاب و سنت کی روشنی میں بچوں کی تعلیم و تربیت کا بہترین نظم ہم نے یہاں پر کیا ہے, اس میں بھی آپ لوگوں سے خواتین سے والدین حضرات سے گزارش ہے کہ اس موقع غنیمت جانے سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے بچوں کو تعلیم و تربیت کے لیے یہاں پر بھیجیں, کیونکہ بچپن میں جو تعلیم و تربیت دی جاتی ہے وہی پائیدار ہوتی ہے, وہی دیر پا ہوتی ہے. تو اس طریقے سے بہت سارے یہاں پر الحمدللہ انتظامات ہیں, ان تمام چیزوں کا آپ لوگوں سے خیال رکھنے کی گزارش کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کے اندر اخلاص پیدا کرے, اللہ ابامین ہمیں ہم نے جو کچھ سیکھا ہے ان پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. و جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.